extremely pleased for you all to come here. We really especially want to thank each one of you all from the press to cater to us for this very important press meet that we have. The press meet that we are having today is basically against all the victims. I'm sorry. The press meet is about the victims, or the fighters we can call, of the Me Too movement. So the basic idea is not about Me Too, but the idea is about supporting our clan of casting directors who have become subject to question of what sort of casting directors are in the industry. And just because of certain casting directors and some people in the film media, we are being questioned. Every casting director is looked upon with a suspective eye. We are looking up into making an association for the casting directors who will be involved, and majorly with our association, where we can expel anyone having these bigotry things in them, like whether be it talking about an actor or misusing their position as whatever things they are doing wrong, and which will be a disgrace to the casting directors. So we would really like to welcome you all for being out with here to give us a support. We have called in some of the fighters. I won't call them victims, but I'll call them fighters, because these people have come up against to speak about what they have gone through, and the suffer and the mental torture and the physical torture, and whatever, you know, it takes a great guts for these actors who are budding up to a star to come across and speak to people who are very minimal, as well as star-studded people who have done things against them. So we have come in support of them so as to make the world know that all casting directors are not the same people who expect actors to come in the couch. So we are starting with Simran Suri. So I would like to invite Simran Suri ahead. Simran, please come. So I'm really happy, you know, that these casting directors, they took this initiative, because obviously a lot of casting directors were in question. In fact, I myself have been one casting director, other than Sajid Khan, I named Vicky Sirhana also. And I'm really happy that at least these people are taking some steps. They have made an association now, and I can see some changes coming. And I would still, want to give this message to all the girls who are not speaking, please come up, please speak out, share your stories, because this is the right time to talk, and definitely there will be changes, the actions will be taken. Whoever did wrong with you, they must be punished. It's not fault, it's their fault. So please come up and speak. It's been so many times now that I've given, I've shared my story. But I'll give it to you again in a brief, that Sajid called me himself to his house, and he said to me that I'm casting for Himmatwala, and you come and meet me in the office. And when I reached that place, I came to know that it's his house, and he was on the treadmill in shorts and sandals, which was unprofessional for me, because I was considering it to be an office first, and second, if not office, then at least he should be in like some better attire. And then the moment I entered, he was trying to show me that he's too comfortable with me, like asking me, "Haan, mera body dekha, kaisa lag raha hai?" And then after asking me a few questions about my experience, he asked me to strip. I also asked him that, you know, you're dating such a pretty girl. He was dating Jacqueline at that time, and I saw a photo of him and Jacqueline hugging each other in the same room. So I asked him, "Why are you doing this?" He said, "Yeah, but as a director, I have all the rights to see your body. I have to see my actress naked if I want to work with them." And it was making me so uncomfortable. I was almost frozen. And he came ahead and he pulled down my neck, and he said, "Show me your cleavage." And that's when I lost it. I started shouting and yelling at him, and then he said, dhire bol, my mamma hai dusre kamre mein." So I was just like, "Your mamma hai dusre kamre mein, aapko sharam nahi aa rahi, aap aise, matlab aap kaise ladkiyon ko ghar pe bula ke aisi baatein kar rahe ho?" Then the behavior, I think this man
he's not even ashamed. Even then he was not ashamed. I left from that place, I told him not to call me again. I said I'm deleting your number, but I think after a few hours he called me again. And because the number was deleted, I said yeah, who? He said Saji, tumne number delete kar diya. देख अगर हमको एक दूसरे के साथ काम करना है तो हमें एक दूसरे को और जानना बहुत ज़रूरी है, हमें फिर से मिलना चाहिए. एंड देन आई शाउटेड एट हिम अगेन, आई सेड डोंट कॉल मी एवर अगेन. बट ऑफ कोर्स दीस थिंग्स आर दिस हैपनिंग व्हेन यू गो ऑन यू आई फ्रॉम द जो फाइल में आता है राजन साकिन जो इसी आगे की ओर मूव हुई तो कैन बी हैपनिंग एवरीवेयर बट समथिंग इज द ओनली थिंग इन या ओनली पर्सन हु इज विल गिव इट. सी आई जस्ट वांट टू से reactions will be taken. I am not just giving media try, but I am doing what, when, how. I would not like to share for now, so eventually you'll know. Why what took you so long to tell your story after both me to moment you realize that I am the one who can care about myself what happened? Or are you scared the time when it happened ki mere ko kaam nahi milega or you know need a No, see, I'm not bothered about work. Even now, I'm not bothered about work. That's why I'm sharing my story. I don't care if they won't give me work. I started speaking even then when I was sharing my story, and I know a lot of people who are close to Sajid also. But when I shared my story, they said, there's no point. Even if you'll talk, nobody will listen to you. Now, because of this movement, at least people are listening. At least we are getting support. So, even now, you know, after sharing my story, there is, you know, some amount of fear in me and, you know, other girls also, that what might happen, what will we do, how will we react. But I think it's time that we fight together, because I'm getting support from the whole nation, and I'm so happy that the film industry also supporting, the media is supporting, the casting directors are supporting. So that's why I'm able to talk now. I'm doing everything. I'm doing everything. This is not any sexual assault which happened with me. It's just a mental harassment kind of thing. I don't even know whether it will come in Me Too or not. So, last year I auditioned for a commercial at Shikha Pradeep's studio in Ramnagar. Before that, I already did a commercial with her. तो मैंने जब ऑडिशन दिया उसके दो तीन दिनों के बाद मेरे को प्रोडक्शन हाउस से मैसेज आया दैट आई एम शॉर्टलिस्टेड फॉर द एड. तो आई आस्क द कास्टिंग डायरेक्टर शिखा वेदर आपने मेरे को बताया नहीं अभी तक बिकॉज यू नो इट इज़ योर जॉब टू टेल मी. उसके बोला कि तू बजट के लिए बहुत आनाकानी करता तो मैंने तेरा नाम हटवा दिया. मैं कह दैट इज़ नॉट योर जॉब टू डू, आप नहीं कर सकते वो. उसके बोला कि मैं मजाक कर रही थी, तू है वहाँ पर एंड ये बजट है. Like, you have to ask me at what budget I'll be doing. You cannot tell me and you can't force me to do at the same budget. She was like, dekh, tune kaam karna hai to kar, yahi budget milega. Agar tu nahi bolega is budget pe, to aaj ke baad main tujhe kabhi nahi bulaungi aur tere ko main block kar dunga. Maine production house ko ye sari baat bata di. And I did that commercial like at the double rate at what she was saying. So when I shot for that ad, I got a message from her ke this was your last project with me and I'm blocking you and aaj ke baad I'll never call you for the audition. एक साल हो गया उस बात को. अभी रिसेंटली लास्ट वीक एक ऑडिशन हो रहा था जहाँ पे देयर वाज अ रिक्वायरमेंट फॉर अ सरदार गाय. सो द प्रोडक्शन हाउस सेड कि आप जाके ऑडिशन दो, बट शी वाज देयर सो शी डिडंट कॉल मी फॉर द ऑडिशन एंड सबको उसने मैसेज कर दिया. सो बेसिकली माय पॉइंट ऑफ व्यू थ्रू दिस थिंग इज टू वॉइस आउट माय कंसर्न दैट कास्टिंग डायरेक्टर्स जो इस चीज़ को अपनी पर्सनल ईगोज पे ले जाते हैं कि हम इस टैलेंट को काम नहीं करने देंगे, हम इनको ऑडिशन नहीं करने देंगे. That is what I wanted to voice out my concern against, because usne apni ego pe li us baat ko and she is not calling me for her project, which is fine, but I just really wanted to voice out this concern so that people can get to know that somewhere she is at a mistake and she is doing this thing which should not be done. As a casting director, agar aap logo ko koi kaam mil raha hai wo hamare ghar ke mil raha hai, and she is absolutely rude, everyone says that, and she just shouts at people, which is I think against the moral values of any casting director. So this was my concern to say things about her. We vote against any casting director, but those who are doing it, we are against them. We have not against any casting director. Particularly, we are against that person who is wrong. So, beat sexual harassment, beat anything.
सुना हमने भी था पहले कि ऐसा कुछ हो रहा है, लेकिन फिर हम बिजी होते हैं अपनी लाइफ में, चलो ये काम चल रहा है। दूसरे लोगों ने मुझे बताया, दूसरे गर्ल्स मिली, बॉयज़ मिले मुझे, जहाँ पे गेज भी बहुत सारे हैं, एक दो केसेज भी हमारे पास हैं यहाँ पे। सो मैं कोई लीडर भी नहीं हूँ, बट तब हम चुप रहे, चलो अपने काम में हम बिजी हैं। बट अब जिन लोगों ने करेज दिखाया है, जो लोग सामने आ रहे हैं, तो उनका सपोर्ट करना हमारा फ़र्ज़ बनता है। हम अपने घर में बैठ के ट्वीट करेंगे या कुछ लिख देंगे या कोई फेसबुक पे डाल देंगे, वो सपोर्ट नहीं है। हम यहाँ बैठ कर बोलना चाहते हैं, या वी आर विद यू, अगर आपने ये मूव लिया आगे तो वी रियली अप्रिशिएट। आपको लगता है प्रॉपर हमने एक यूनियन जी हमारी एक ना यूनियन बनी है 15 दिन पहले, हम उसका ऑप्शन अनाउंसमेंट करेंगे आपको 15 दिन के बाद। हमारे यहाँ पे भारतीय जनता टीवीएन सिने कामगार संघ के प्रेसिडेंट हैं फूल सिंह जी, जो जिनकी अपनी एक एसोसिएशन है, ये प्रेसिडेंट हैं उसके। तो हम इनके साथ मिलकर एक अपना एसोसिएशन बना रहे हैं टास्टिंग की, जहाँ पे हम ये देख सकते हैं कि जो बंदे गलत काम कर रहे हैं उनके शिकंजा कसा जा सके। अब यहाँ पे वही है कि जैसे सब ने मुझे बताया कि कोई भी बंदा है यहाँ पर, वो कोई भी अपना एक कार्ड बना लेगा, वो कास्टिंग डायरेक्टर है, वो कोऑर्डिनेटर है, एंड दे डूइंग सेक्शुअल हरासमेंट। मेरे पास में बहुत सारे मैसेज हैं, हमारे मेरे ग्रुप है व्हाट्सएप पे जिस पर मैं एडमिन हूँ, 3-4 ग्रुप्स हैं, तो वहाँ मिलता रहता है जिसने मुझे ये बोला, तो मैसेज आ रहे हैं, यू हैव टू कम्प्रोमाइज कंडीशन है, इसके अंदर कंडीशन अप्लाई, यू हैव टू स्लीप। तो ये अच्छा मूव हुआ शुरू, ये मीटिंग दिस प्रेस मीट इज नॉट फॉर द मी टू, बट येस जो मी टू मूव हुआ है हम उसे सपोर्ट कर रहे हैं, बिकॉज उसके कारण दो लोग सामने आए हैं। साजिद का केस एग्जैक्टली, हाँ हमने कल गए थे, आज साजिद के खिलाफ प्रोड्यूसर एसोसिएशन ने लिखा है कि वो काम नहीं करेंगे उसके साथ, और मैंने इस पर और ज़्यादा जानना है। कल मैं गया था, जो एसोसिएशन बनी है हमारी एक, तो उन्होंने भी सपोर्ट किया है, तो वी आर टेकिंग एक्शन। फिलहाल जो आज साइन हुआ है उसके साजिद के साथ काम नहीं करेंगे, तो दे हैव वी हैव अप्रोच फ्यू एसोसिएशन जो प्रोड्यूसर वाली हैं, तो वी आर टेकिंग एक्शन। सब कुछ देखो हम कभी उसके साथ नहीं आए, हम हमारा यहाँ बैठने का मोटिव यही है कि घर बैठ के आप फेसबुक पे डाल दोगे या इंस्टाग्राम पे डाल दोगे हम साथ में हैं, दैट डजंट मेक एनी सेंस। ठीक है, सेंस बनती उतनी सेंस नहीं बनती, हम यहाँ बैठे हैं। सेकंडली, अगर उसको कल का केस फाइट करना है तो शी विल बी नीडिंग मनी, कुछ भी कहीं बाहर आने के लिए शी विल बी रिपेयरिंग फॉर इट ऑल्सो, कि हाँ ये लोग बैठे मेरे साथ में, आज भारतीय टीवी सुनने काम करते हैं, कभी यहाँ बैठे हुए हैं। जेनेट मैम है जो 20 साल से इंडस्ट्री में है, मेरे को 16 साल हो गए हैं, ये अमानु भाई हैं, विशाल जी हैं, विशाल गुप्ता हैं, ये सब चेहरे हैं कास्टिंग के, इनके ऊपर कभी इल्ज़ाम आया नहीं है ना आएगा, क्योंकि ये प्रोफेशनल है। अच्छा अजय कनौजिया, मेरे को सुनने मिला, बट मैं कल गया था एसोसिएशन में, आई केम टू नो अबाउट दैट, बट आई एम सो सॉरी, आई वाज वेरी मच स्ट्रक विद द कास्टिंग। मेरे को कुछ केसेस का पता है, बट मुझे वो केस का नहीं पता, सो ओके। हमने यहाँ पे जो ये आज प्रेस मीट किया है, ये ऐसा नहीं कि ये आज प्रेस मीट हुआ है उसके बाद नहीं होगा। मैंने सबसे बात की है, हमारे जो हिमांशु जी हैं, ही इज सपोर्टिंग अस वेरी मच। हम इसी जगह पे सेम वेन्यू पे एक साल में 6 मीटिंग करने वाले हैं, मीन्स विद इन एवरी 2 मंथ हम एक मीटिंग करेंगे। हमने ये गंदगी क्लीन करनी है, ये गंदगी एक दिन में क्लीन नहीं होने वाली, तो इट वी रिक्वायरिंग टाइम। सो विद इन एवरी 2 मंथ हम मिलेंगे, और विद इन ए मंथ हम एक एसोसिएशन बनाएंगे। थैंक यू सो मच। सो आई वुड लाइक टू इनवाइट जो पूनम का केस हुआ है, ये हम सब लोगों के सामने हुआ है, मीन्स हमारे सामने हो गया केस विद इन फ्रंट ऑफ मी, इन फ्रंट ऑफ विशाल गुप्ता। और जब इसने मैसेज शेयर किया फेसबुक पे, इसके बोलने से पहले मैं बताता हूँ, तो देन मैं वो बंदा था जिसने मैसेज शेयर किया उस बंदे के साथ, मैंने तूने ये किया क्या, किस लड़की ने बोला तू ऐसा कर रहा है तेरे साथ, तूने ये किया क्या, तो उस बंदे ने विद इन 2 मिनट में इसको फ़ोन किए, गंदगी निकाल ली, मैसेज किए, देन उसने इसने भी पोस्ट किया, तो वहाँ से ये नॉलेज हमारे में आया कि ऐसे काम हुआ। Hi, good evening all. Firstly, I want to say thanks to sir, Dev sir for all. And actually, जो सर ने अभी मुझे बताया आप लोगों को, that guy name is. I said. Did I say? Okay. Namaskar. Hi, good evening all. My name is Poonam Singh. I'm an actor.
आई वांट टू से थैंक्स टू ऑल फर्स्टली, एंड जैसे दिनेश सर ने अभी बताया दैट गाय नेम इज़ कमाल मलिक, मैं यहाँ आई हूँ स्पेशली उन लोगों के बारे में बोलने के लिए जो काफ़ी टाइम से इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं बट इतने बूढ़े हो गए हैं उसके बाद भी उनकी थरक नहीं जाती है, राइट? वो जो यंग गर्ल्स आती हैं, यंग गर्ल्स आती हैं एक्टर बनने के लिए, उनसे बात करते हैं, हाई जानो, हाई स्वीटार्ट, हाउ हाउ आर यू नॉल, इफ दे डिनाइड दे अब्यूज देम, वाई दे हैव अ राइट टू से एनीथिंग टू देम? नो. यस, आई हैव अ रिकॉर्डिंग, आई पोस्टेड ऑल द चैट ऑन माई एफ पी पेज. सो आई हैव अ कंप्लेन कि हाउ दे कैन डू, लाइक वो किसी को क्यों अब्यूज़ कर सकते हैं? क्यों? क्योंकि वो पुराने एक्टर हैं, इसलिए क्योंकि उन्होंने बहुत काम किया इंडस्ट्री में, दैट्स व्हाई दे कैन डू एनीथिंग. मेरा बस यही कहना है कि प्लीज़ यार, प्लीज़ इंडस्ट्री को बदनाम मत करिए, बिकॉज ऑफ देम ओनली हम शायद हर किसी से डरेंगे बात करने से. सिंपली शायद मैं आगे किसी से बात भी नहीं करूँगी, इवन मैं उन्हें सर, हाई सर, हेलो सर बोलती हूँ, बट वो मुझे हाय जानो, हाय जान, मेरी जान कैसी हो, दिस इज़ नॉट द वे टू टॉक टू एनी गर्ल, दिस इज़ द राइट राइट. एक्चुअली ही वॉज सेइंग रोज़ गुड मॉर्निंग जानो, गुड मॉर्निंग एंड ऑल, तो आई सेड सर बिहेव यू सेल्फ, एंड ही सेड जस्ट फक ऑफ एंड गेट लॉस्ट. सो आई पोस्टेड ऑन एफबी. उसके बाद दिनेश सर ने शायद मुझसे कन्फर्म किया कि इज दैट यू राइट, तो उन्होंने उसके तुरंत बाद मुझे नॉर्मल मैसेज में बहुत गंदी गंदी गालियाँ लिखी. इवन मैं बोल भी नहीं सकती, मैंने शायद कभी सुनी नहीं होगी, वो इतनी गंदी गालियाँ थी. बिल्कुल करनी चाहिए, बट मैं ये सोच रही थी कि शायद उन्हें थोड़ी सी भी गिल्टी फील होगी तो दे विल कम टू सॉरी से, लाइक वो शायद से सॉरी बोले मुझे कि ठीक है मेरे से गलती हो गई पूनम, इफ़ यू डोंट लाइक टू से लाइक जानू जान तो ठीक है मैं आगे से नहीं कहूँगा. राइट, दैट्स व्हाई आई पोस्टेड. Actually, I'm right, but actually, because I said I'm waiting for that he'll come to say sorry. और मुझे थोड़ी कंसर्न ये भी है कि वो काफ़ी पुराने एक्टर हैं, उन्हें थोड़ी शर्म आ जाए, तो अगर मैंने कंप्लेन की तो ऑब्वियसली वो जेल जाएंगे ही जाएंगे. राइट, we will take action against him. Today what happened? नहीं, ये जो इंसिडेंट है उसको ज़्यादा टाइम नहीं है. हर केस को हम लोग FIR तक नहीं लेके जा सकते, हम लोग कुछ चाहते हैं म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे केस सॉर्ट आउट हो जाए. बट अभी चीज़ बड़ी इसलिए है क्योंकि उन्होंने एक फेक चैट फेसबुक पर डाला, उन्होंने पूनम की एक फेसबुक प्रोफाइल से पिक्चर उठाई, किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप में डाल के उन्होंने चैटिंग शुरू कर दी. पूनम नहीं थी बट पिक्चर पूनम की ही थी और नंबर सेव था पूनम. उस पर कोई डेट नहीं है मेंशन कि किस दिन की चैटिंग है, और वो रीसेंट चैट है, वो खुद ही उन्होंने क्रिएट की है, और वो उन्होंने पूनम की इमेज को ख़राब करने के लिए. तो वी आर टेकिंग एक्शन, वी आर प्लानिंग टू टेक एक्शन. बट हम लोग क्या होता है, हम लोग बाहर से आए हैं, हम लोग इन सब चक्करों में पड़ना नहीं चाहते. हम लोग चाहते हैं कि हमारा काम चलता रहे और कोई हमारे ऊपर उंगली भी ना उठाए. बट अभी जब चीज़ बहुत बढ़ गई है, पानी सर से ऊपर गुजर गया है, तब हम लोगों ने सोचा कि उनके अगेंस्ट एक्शन लेना चाहिए. हम लोग अभी मीडिया में आए हैं, वी आर प्लानिंग फॉर द FIR ऑल्सो. मैं इनको इसका जवाब देता हूँ. हमारी दो गर्ल्स हैं जो कंप्लेंट कर चुकी हैं. अभी एक लड़की जो लेट हो गई है जिसका नाम है शर्मा, जिसके ऊपर गोवा में अब से 10 मिनट पहले कंप्लेंट लिखा दी है FIR. इट मीन्स कि ही हैज़ टू गो जेल. ये करने वाली थी बट इसके लिए हम थोड़े सीनियर थे, गैनर मैम थी, वीर थी, मैं था, तो ये हमसे मिलने आई थी. आपके क्वेश्चन का आंसर है जो आपने पूछा कि अब क्यों जागे 20 साल पहले थे. मैं जवाब देता हूँ, उसका जवाब ये है एग्जैक्टली राइट. सी, मैं उसका जवाब ये दे रहा था कि हमारी जो सोसाइटी है, आई एम वेरी प्राउड ऑफ इंडियन, मतलब आई एम बीइंग एन इंडियन आई एम वेरी प्राउड. सो वो हमारी सोसाइटी में बनता जाग कर बोला, यही बहुत बड़ी बात है. मीन्स बहुत सारे लोग बोल ही नहीं पाते. जैसे मूवमेंट चली है मी टू, इसके चलते बहुत सारे लोग सामने आए हैं.
हमने उनका सपोर्ट इसीलिए किया कि भाई तुम एटलीस्ट अब बोल रहे हो, अच्छी बात है। पहले ये लोग नहीं बोले, हमारी सोसाइटी बड़ी बंदिशें होती हैं, कोई बोल लेगा, पहले गर्ल्स से क्वेश्चन करते हैं यार ये गलती होगी, ये ऐसी होगी, एक्टिंग लाइन में, एक्टिंग लाइन में सब बंदे गलती होते हैं, कास्टिंग वाले भी गलत होते हैं, ऐसा बोलते हैं। गैस वही है कम हेड पर उनका सपोर्ट कर रहे हैं, जो बंदे गलत है वो गंदगी साफ करनी है। अभी नहीं, मैं तो टाइम लिया एक साल का, चल एक साल का शुरू करते हैं, कुछ जनरेटर होते हैं, आज शुरू किया हमने, हिमांशु भाई ने काफ़ी हमारी हेल्प की है इसके अंदर, दो महीने में फिर देखते हैं कहाँ तक पहुँचे हैं, कितने लोगों को हमने ग्रैप किया, कितनी एफर्ट हुई है, कितने लोग सुधरे। बाहर के देश में चोरी नहीं होती, सऊदी अरेबिया में, आई हैव बीन टू दुबई, बाहर चोरी नहीं होती, बिकॉज वहाँ पे पता है अगर चोरी हो गई तो हाथ काट देंगे, राइट, अगर कुछ कर लिया तो आंखें निकाल देंगे, उसको देख के चोरी होती नहीं है। वहाँ पे घर में दो, वहाँ पे दो लोग नहीं है, वहाँ पर लोग से नहीं है। सो अगर ऐसा कुछ होगा तो इंटरेस्ट कंजा कसा जाएगा, इट विल टेक टाइम एंड वी रेडी फॉर दैट। एज अ वन मूवी उन्होंने लिटरली बहुत सारी फीमेल्स को बहुत गंदे गंदे मैसेजेस किए हैं, यहाँ बुलाते भी हैं, उनसे पैसे भी लेते हैं और उनके साथ सब कुछ करने के बाद उनको वापस भी भेज दिया। आफ्टर दैट पोस्ट मुझे बहुत फीमेल्स का मैसेज आया कि यार हमारे साथ तो बहुत कुछ गलत हो चुका है, हम लिटरली मुंबई आए हैं, हमसे 2-2 लाख रुपए लिए हैं, आई एम मैरिड, मैं अपने पति को नहीं बता सकती, ये ब्ला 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 एंड ऑल। सी अगर मैं भी आज स्टैंड नहीं लूँगी ना तो वो और किसी के साथ करते जाएंगे करते जाएंगे करते जाएंगे सिंपली। तो मुझे लगा कि नहीं यार आई कैन टेक अ स्टैंड नाउ, सो आई जस्ट डिड इट। यस सर, और जहाँ तक कि आपकी और सिमरन की और बहुत सारे आर्टिस्ट जिन्होंने ये सफर किया है, ये सारी चीज़ें अब आप लोगों की दाद देना चाहेंगे कि जो ट्रॉमा से आप लोग गुजरे हो, आप लोगों ने ऐसा कोई भी एक्शन नहीं लिया जो आपके खुद को हार्म करे। तो आजकल तो हम लोग बहुत देखते हैं कि बहुत से लोगों ने खुद की है, सुसाइड किया है, अपने आप को हार्म करने की कोशिश की है और बहुत से लोग मर भी गए, डिप्रेस हो, ठीक है, बट यू ऑल पीपल आर ब्रेव आई बिलीव एंड आई वुड लाइक टू गिव यू अप्लॉज। थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू सो मच। सो नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट टू दिस बॉय, ही हैज हिज ओन पार्ट एंड वी हैव टू तो सबसे पहले मैं आप सबको गुड आफ्टरनून बोलता हूँ और आपका बहुत बहुत धन्यवाद विशाल भाई, अमानो सर एंड दिनेश जी, सबका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने एक स्टैंड लिया है हमारे लिए, हमारे सपोर्ट में। मैं सर आपको अपनी स्टोरी शेयर करता हूँ कि मैं बॉम्बे में पिछले 2.5 साल से काम कर रहा हूँ मीडिया लाइन में। तो एक यहाँ पे एक बंदा है बहुत अपने आप को बहुत बड़ा कास्टिंग डायरेक्टर समझता है, समीर बैनर्जी, उसका ऑफिस गोरेगांव वेस्ट में है और शायद वो वहीं पे रहता है। तो ये बहुत एक्टर्स की सेम स्टोरी है, वो सभी के साथ ऐसा करता है जो नए आते हैं। तो मेरी स्टोरी बहुत पुरानी, आई थिंक 2.5 साल पुरानी स्टोरी है। तो उसने क्या किया, मैंने उसको ईमेल किया अपना प्रोफाइल कि मैंने ये काम किया है। तो उस समय मैं नया नया आया था, मुझे बॉम्बे का कैसे काम करती है इंडस्ट्री में समझ रहा था। तो उसका मुझे रात को 11:30 बजे एक बार रैंडमली कॉल आता है, तो मैं उठाता हूँ, मैंने कहा हाँ जी कौन बोल रहा है, तो ही सेड मैं समीर बैनर्जी बात कर रहा हूँ और मुझे आपका प्रोफाइल पसंद आया है और फोटोज़ में एक्टर्स की लुक एग्जैक्टली पता नहीं चलती है, तो मैं चाहता हूँ कि आप मुझे पर्सनली आके मिलें। मैंने कहा सर अभी तो 11 बज गए हैं, मेरी फ्रेंड की बर्थडे पार्टी है तो मैं आज नहीं आ पाऊँगा। तो उसने बोला चलो ठीक है कल। मैंने कहा ठीक है कल आप टाइम बता दीजिएगा। कल फिर अगले दिन उसका फ़ोन आता है रात को 10:30 बजे। तो आई वॉज़ लाइक कि ये रात को क्यों बुला रहा है मुझे, बट मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, एक्टर्स की लाइन में ये सब चलता है, रात को मीटिंग्स होती हैं। तो मैंने कहा चलो सर मैं आता हूँ। उसने मुझे एड्रेस सेंड किया, मैं गया। तो मैं अपनी फ्रेंड को बोला, मैंने कहा सर एक मेरी फ्रेंड है बहुत अच्छी एक्ट्रेस है, उनको लेके आऊँ। उसने मुझे बोला तुझे एक्टर बनना है कि उसको बनाना है, पहले अपना देख आ जा। मैं गया सर, अंदर गया उसके ऑफिस में, खाली ऑफिस था, लाइट डिम्स थी, बहुत ज़्यादा डिम थी। आई वॉज लाइक कि ये क्या है, बट उसने मुझे बिठाया सोफे पे, आई वॉज सिटिंग एंड ही सेड अपने बारे में बताओ। मैंने कहा मैं पंजाब से एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ और मैं यहाँ पे स्ट्रगल कर रहा हूँ, मैंने ये काम किया है, मैंने डिप्लोमा किया है 2 ईयर्स का एक्टिंग में और मैं यहाँ पे अभी अच्छा काम करना चाहता हूँ। ही सेड ओके। अब उसकी बात कैसे शुरू होती है कि रोहित तुम्हें पता है अपनी इंडस्ट्री में लोग बहुत तरीके के हैं, कास्टिंग डायरेक्टर्स, फैशन डिज़ाइनर्स, कोरियोग्राफर्स, डायरेक्टर्स, बहुत तुम्हें गे मिलेंगे, बाइसेक्सुअल मिलेंगे। मैं कहा हाँ सर मुझे पता है। तो रोहित अगर आपको कोई फीमेल
कास्टिंग डायरेक्टर ऑप्शन दे कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तो आप करोगे? मैंने कहा नहीं सर। अगर कोई मेल दे, मैंने कहा नहीं सर। कह रहे ठीक है रोहित, आप उसको मुंह पे बोलो आई डोंट वांट टू फक एंड आई विल नॉट गेट फक्ड। मैं कहा हाँ सर, आई वाज लाइक कि मैं नया आया हूँ, आई हैव टू शो कॉन्फिडेंस एज एन एक्टर। मैं कहा हाँ सर, आई विल नॉट डू दिस, मुझे पता है मुझे कैसे काम करना है, आई एम अ ग्रेट एक्टर, आई हैव वर्कड ऑन माई क्राफ्ट, तो मैं आगे जाऊँगा। तो उसके बाद उसने मुझे बोला इनडायरेक्टली, ही वॉज नॉट टेकिंग हिज ओन नेम, ही वॉज लाइक रोहित ठीक है तुम्हें ये सब नहीं करना, कॉम्प्रो नहीं करना, लेकिन रोहित इंडस्ट्री का एक बहुत अच्छा बड़ा कास्टिंग डायरेक्टर, अगर तुम्हें बोले कि तुम्हें कपड़े उतारने हैं, तुम्हें सिर्फ अपना प्राइवेट पार्ट दिखाना है और आपका वो बेस्ट फ्रेंड बन जाएगा और आपको आगे काम मिल सकता है, तो आप करोगे? मैंने कहा नहीं सर, सॉरी। ही सर ठीक है रोहित, बट रोहित याद रखो फर्स्ट इम्प्रेशन इज़ द लास्ट इम्प्रेशन। मैं क्या, हाँ सर आई नो, बट मैं वो नहीं कर पाऊँगा, मेरा मुझे अपने आप पे ट्रस्ट है, मैंने अपनी क्राफ्ट पे काम किया, आई एम वेरी कॉन्फिडेंट आई विल गो अहेड, मैं नहीं कर पाऊँगा। उसने मुझे आधा घंटा कन्विंस करने की कोशिश की, मेरा ब्रेन वॉश करने की कोशिश की, एंड मैं उस समय अभी 3-4 महीने हुए थे बॉम्बे आए हुए, मुझे नहीं पता था, आई वॉज कॉन्फिडेंट इनफ, बट मुझे बहुत, मैं डिप्रेशन में चला गया था 4-5 दिन के लिए। एट लास्ट ही सेड, जब उसको पता चल गया ये बंदा हाथ में नहीं आएगा, उसने मुझे बोला ठीक है रोहित, ही वॉज वेरी रूड, ठीक है रोहित अगर तुम्हारे लिए कुछ होगा तो मैं तुम्हें बताऊंगा, मेरी असिस्टेंट तुमसे बात कर लेगी। मैंने कहा थैंक यू सर। तो मैंने सर आपका जवाब दे रहा आपके क्वेश्चन का कि मैंने आज तक ये बताया क्यों नहीं मीडिया पे, या मैंने कंप्लेंट क्यों नहीं की, मैंने पोस्ट क्यों नहीं डाला। सर मीटू आया, मुझे एक मोटिवेशन मिला, सर मेरा एक बेस्ट फ्रेंड बैठा है सामने विश्व, ये स्टोरी उसके साथ भी हुई है, और मैंने जितने भी अपने फ्रेंड जो लड़के एक्टर्स हैं जो भी स्मार्ट दिखने वाले हैं उनकी सभी को जब मैं अपनी स्टोरी बताता हूँ तो वो बोलते हैं भाई मेरे साथ भी यही सीन हुआ है, मुझे भी उसने यही, उसका यही तरीका है लोगों को पकड़ने का, लोगों से बात करने का, लोगों को रात को 11 बजे बुलाता है, लाइट डिम कर देता है, तो सर उसके साथ भी सेम सीन हुआ है। तो मैं अपनी मी टू मूवमेंट के थ्रू सपोर्ट मिली, मुझे इन लोगों की सपोर्ट मिली, तो मैं बाहर आया हूँ कि ये लोग समझे कि यार मतलब एक्टिंग लाइन या हमारी इंडस्ट्री बहुत साफ है, लोग ऐसे हैं। लाइक अमानो सर, मैं इनको 2 साल से जानता हूँ, इनको जब मैं पहली बार मिला इन्होंने मुझे बहुत मोटिवेट किया कि यार हाँ तू थिएटर बैकग्राउंड से है, यू कैन गो अहेड। तो मतलब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ इन लोगों की वजह से हमारी इंडस्ट्री बदनाम है, हमारी इंडस्ट्री बहुत गंदी नहीं है, बहुत अच्छे लोग भी हैं जो यहाँ बैठे हैं जो हमारी सपोर्ट में हैं, और ऐसे बंदे समीर बैनर्जी जैसे बंदे एक्टर्स को मजबूर करते हैं कि वो अपने होम टाउन वापस चले जाए। हम एक्टर्स बहुत स्ट्रगल करते हैं यार यहाँ पे अपनी फैमिली को छोड़ के। आज दशहरा था, मुझे सुबह मैसेज से पता चला कि आज दशहरा है, तो हमारा ये मेंटल ट्रॉमा है, हम वी आर लाइक वॉरियर्स, हम योद्धा हैं, मैं अपने आप को योद्धा मानता हूँ, क्योंकि मैं अपनी हायर मिडिल क्लास फैमिली, अगर मैं घर पे होता तो मैं अपना एसी में बैठा होता, गाड़ी चला रहा होता, बिजनेस संभाल रहा होता, यहाँ पे मैं धूप में 5 ऑडिशंस, कभी जूहू, कभी वर्सोवा, कभी यारी रोड, कभी आरामनगर, कभी मलाड, मैं बहुत मेहनत करते हैं एक्टर्स, बहुत मेहनत करते हैं। एक तो समीर बैनर्जी की बात, दूसरी बात कई कास्टिंग डायरेक्टर्स हैं जो अपने आप को भगवान समझते हैं, मतलब सभी नहीं, कई कास्टिंग डायरेक्टर्स हैं, दे आर वेरी रूड। मतलब मैं आरामनगर में, मुझे 2.5 साल हो गए, मैंने 10-12 एड्स करी हैं, मैंने काम किया है, नाउ एवरीबॉडी नोज मी, मेरे साथ वो बहुत पोलाइट रहते हैं, लेकिन स्टार्टिंग में और जो नए फ्रेशर्स आते हैं उनके साथ, सर डू आई फिट, एक्टर्स पूछते हैं कि आपके, मेरे लिए आपके पास काम है, तो दे आर लाइक तुम्हें किसने बुलाया, चलो यू आर नॉट फिट, मतलब दे आर सो रूड, दे डीमोटिवेट आर एक्टर्स। मतलब मैं एक्टर्स, यार एक एक्टर बनना बहुत हिम्मत की बात है, तुम लोग कास्टिंग में आयो क्यों आयो, कई लोग, मैं सभी की बात नहीं करता, 10 एक्टर्स जो स्ट्रगल करते हैं, जो सक्सेसफुल नहीं हो पाते, दे उनका एक मोटिव होता है कि लेट्स डू कास्टिंग फॉर सर्वाइवल पर्पस, इवन आई एम थिंकिंग फॉर दैट, बट वो बहुत पोलाइट रहते हैं। जो एक्टर्स होते हैं, जो एक्टर्स के साथ जुड़े होते हैं, उनके ख्यालात एक्टर्स से जुड़े होते हैं, उनको पता है कि स्ट्रगल क्या है, लेकिन जो लोग सीधा कास्टिंग में आते हैं दे आर लाइक हम भगवान है, ये चूतिया है, ये आया है, इसको मैं काम दूंगा, ये मेरी वजह से बनेगा। सर आप भी एक्टर हैं, आपको भी पता होगा, आप इस मेंटल ट्रोमा से रोज़ गुजरते हैं, हमें पूरा दिन बाइक पे 15 किलोमीटर बाइक चला के, कभी कभी नॉट फिट बोल के, लाइक मतलब बहुत एक्सप्लोइट करते हैं कास्टिंग डायरेक्टर्स। तो मैं यही रिक्वेस्ट करता हूँ कास्टिंग डायरेक्टर्स को, इंडस्ट्री के लोगों को, कि जो एक्टर बनने आया है अगर उसमें टैलेंट नहीं भी है उसको प्यार से समझाओ, अगर उसमें टैलेंट है तो उसको एक्सप्लोइट मत करो, उसको सेक्सुअली एक्सप्लॉयट करने की कोशिश मत करो। भाई तुम्हारे घर में भी माँ बहन है, अपना ध्यान रखो, अपनी फैमिलीज का ध्यान रखो, अपने काम पे ध्यान दो और अच्छे से काम करो, ताकि हमारी इंडस्ट्री बदनाम ना हो। मुझे लोग, मेरे पापा क्या बोलते हैं, यार तू क्यों किस इंडस्ट्री में चला गया है, लोग बोलते हैं इस इंडस्ट्री में बहुत गंद है। मैंने कहा पापा ऐसा नहीं है, मुझे सिर्फ 1-2 लोग मिले हैं, बाकी मुझे बहुत अच्छे लोग मिले हैं, मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं,
मुझे रेगुलरली विशाल भाई रेगुलरली मैं इनके साथ टच में हूँ, मुझे जब भी मेरे लायक कोई काम आता है मुझे बुलाते हैं। तो यहाँ पे मेहनत से काम मिलता है, मैंने मेहनत से काम किया, 2.5 साल जो भी मैंने काम किया मैंने मेहनत से किया है। अगर यहाँ मैं एक्टर्स को भी बताना चाहता हूँ, भाइयों और बहनों जितनी भी यहाँ पे फीमेल मॉडल्स हैं एक्टर्स हैं या मेल मॉडल्स हैं एक्टर्स हैं, अगर आप में टैलेंट है, अगर आप मेहनती हो, अगर आप अपने आप में विश्वास करते हो, आप रोज़ निकलो, अपने कॉन्टैक्ट्स पे काम करो, अपने क्राफ्ट पे काम करो, अपने लिंक्स पे काम करो और मेहनत करो, घर पे मत बैठो। और ये जो हरामी लोग हैं ना इंडस्ट्री में उनको मारो। मैं तो मतलब एक बार मेरे साथ क्या हुआ, आई वॉज वेटिंग, एक बंदे ने मुझे बोला कि भाई वेट करो, मैंने कहा ठीक है। अभी आपको पता है बॉम्बे में ह्यूमिडिटी बहुत है, ये भी थोड़ा पुराना इंसिडेंट, एंड मुझे आधा घंटा वेट कराया उसने, आधे घंटे बाद बाहर आता है और बोलता है कि आपका ना लुक नहीं जाएगा। दरवाज़ा बंद कर रहा था, मैंने दरवाज़ा ऐसे पकड़ लिया, कह रहा है ऐसे क्यों बात करो, मैं कहा भाई तुझे पहले बताना चाहिए था कि मेरी लुक नहीं जा रही, मैं भिखारी नहीं हूँ, मैं तेरे से काम मांगने नहीं आया हूँ, मेरा कर्म है ऑडिशन देना, मैं कर्म करने आया हूँ। तो बोलता है तुझे मैं काम नहीं करने दूंगा इंडस्ट्री में, मैं कहा तू कौन होता है, तू इंडस्ट्री में अकेला नहीं है जो काम देगा। सो मैं सिर्फ यहीं पर ख़त्म करता हूँ भाइयों कि अब एक्टर्स को सिर्फ यही बोलूँगा, मेहनत पर विश्वास करो, और कास्टिंग डायरेक्टर्स जो अच्छे से काम कर रहे हैं उनके साथ काम करो, और ये जो रूड बात करते हैं तुम्हें भिखारियों की तरह ट्रीट करते हैं उनको बॉयकॉट करो, उनको ऑडिशंस ही मत दो ताकि उनको काम ही ना मिले। और जैसे तेजेश्वर ने बताया शिखा, उसके साथ मेरा भी एक्सपीरियंस रहा है, वो हर एक एक्टर को ऐसे ट्रीट करती है, उससे एक्टर्स ऐसे डरते हैं कि वो स्कूल की प्रिंसिपल है, यार शिखा ऑडिशन ले रही है मैं नहीं जाऊँगा। सो मैं यहाँ पे एंड करता हूँ, थैंक यू सो मच। आप हमारे हाँ ये कास्टिंग डायरेक्टर है, अभी मुझे डर लग रहा है उसका मैं नाम ना लूँ क्योंकि वो बहुत बड़े प्रोडक्शन है, उसमें भी कास्टिंग हेड है, बट आई टेक विनोद, उस बंदे ने मुझे 6 महीने पागल बनाया, वो सभी विनोद क्या नाम है, उपाध्याय शायद उपाध्याय, ही इज़ इन स्फीयर ओरिजिन, विनोद पवार, उसका इंसिडेंट बताता हूँ। वो बंदा क्या करता है, जो भी अच्छे लड़के मिलते हैं ना उनको पहले मैं पूरा इंसिडेंट बताऊँगा, मुझे उसने देखा, रोहित तुम्हारा आपका लुक बहुत अच्छा है, ये आप लुक कंटिन्यू करना, मैं ठीक है मुझे बुलाता था रोहित, आपने 3 दिन बाद ये मोनोलॉग तैयार करके आओ, मैं गया, रोहित मैं ना अपना सीरियल बना रहा हूँ उसमें नेगेटिव लीड दूंगा तुम्हें, मैंने कहा ठीक है ओके सर। और एक दिन उसका रैंडमली मुझे मैसेज बोलता है कि रोहित मेरा ना एक दिल्ली से बॉयफ्रेंड था, उसको मैंने यहाँ पे फ्लैट दिया, उसका जिम फीस दिया, सब दिया, तुम्हें काम करने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें भी मैं सब कुछ दूंगा। मैं कहा सर मुझे ज़रूरत नहीं है, मतलब मैं फाइनेंशियली अच्छी फैमिली से बिलोंग करता हूँ तो मैं कर सकता हूँ, मुझे सिर्फ आप काम दीजिए अगर मैं टैलेंटेड हूँ तो। तो एक दिन उसने बोला रोहित मेरे बॉयफ्रेंड बन जाओ, मैं कहा सर सॉरी मैं आपका बॉयफ्रेंड नहीं बन पाऊँगा, आप शायद वैसे हैं लेकिन मैं वैसा नहीं हूँ, मैं स्ट्रेट बंदा हूँ, मैं अपने टैलेंट पे विश्वास करता हूँ, अगर आपको काम देना। सर उस बंदे ने मुझे 2-3 महीने घुमाया है, 2-3 बंदे बुलाया, 2-3 महीने अपने ऑफिस में बुला के मुझे पागल बनाया, 1-1 घंटा मैं बाहर वेट करता था कि कब अंदर बुलाएगा, और वो ऐसे थाई पे हाथ रख के बात करता था तो मुझे थोड़ा ऑकवर्ड लगता था। एक दिन मुझे रात को फ़ोन आता है कि मैं अपने ऑफिस में फंस गया हूँ, मुझे पैसे चाहिए 5,000 रुपये, हम स्ट्रगलर्स हैं तो 5,000 मैं नहीं निकाल सकता। मैंने कहा चलो मैं एक्टर हूँ आई शुड हेल्प, मैंने कहा सर मैं 500 रुपये की हेल्प कर सकता हूँ, उस बंदे ने मुझे बोला 500 लेके आ जा। तो मैं 11 बजे वहाँ पे सागर प्रोडक्शन हाउस है सागर आर्ट्स जो लक्ष्मी इंडस्ट्रियल लेन में था, तो 11 बजे गया हूँ, उसको 500 रुपया दिया और मैं वहाँ से निकला। तो मैंने आज तक उसने ना 500 की बात की ना मैंने की, क्योंकि मुझे भी इंडस्ट्री में रहना। तो मैं यही बोलूँगा कि आप आओ आगे और बताओ, मैं ये लड़कों के लिए आया हूँ, मैंने लड़कों के लिए पोस्ट डाला है फेसबुक पे कि भाइयों यार अगर तुम्हारे साथ ऐसा कुछ होता है तुम आओ, तुम आगे आओ, तुम इन लोगों को बताओ इंडस्ट्री को कि ऐसे लोग हैं इंडस्ट्री में, और अगर आप में टैलेंट हो आप काम कर सकते हो। थैंक यू सो मच, मैं यहाँ पे एंड करता हूँ, थैंक यू। इसमें बहुत लोग हमको जानते भी होंगे और जो नहीं जानते हैं, मेरा नाम फूल सिंह है और मैं भारतीय जनता सिने टीवी कामगार संघ का नेशनल प्रेसिडेंट हूँ। ये भी एक विडंबना है कि आखिर भारतीय जनता पार्टी ने ये एसोसिएशन की स्थापना क्यों की। आप लोगों को याद होगा कि आज से 5-6 साल पहले मनसे का बहुत बड़ा अत्याचार होता था प्रोड्यूसरों पर, कि कहीं भी जाके तोड़ फोड़ करना, कोई पैसा नहीं दे रहा है तो उनको जाके मारपीट करना। तो स्मृति ईरानी जी, गोपाल शेट्टी जी, प्रहलाद पटेल जी जो भारतीय जनता मजदूर महासंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं, उन्होंने एक एसोसिएशन बनाया, और चूंकि मैं कलाकार भी हूँ एक्टर भी हूँ तो उन्होंने कहा कि फूल सिंह जी आप ऐसे भी मजदूर मोर्चे से जुड़े हुए हैं, हम एक तरह से यूनियन लीडर हैं, और गुजरात में जितने भी आप कोर्ट देखते हैं सारे कोर्ट पर हमारा यूनियन है, वह कच्छ जनरल मजदूर संघ के नाम से।
उन्होंने कहा कि आप इस जिम्मेदारी को संभालिए। जब मैं अध्यक्ष बना तो ओसीवाड़ा का जो एरिया है, जिसको आप श्री जी का जो पूरा वो हब है, मैं देखता था क्या कि वहाँ कुछ फर्जी लोग, फर्जी कैसे मैं कहता हूँ आपको, फर्जी कैसे लोग घूमते थे, फर्जी कोऑर्डिनेटर लोग, क्योंकि हमारे पास जो परप्रांतीय लोग थे, कुछ लोग आते थे, भैया ऐसे ऐसे बात है, देखिए हमको उसने ठग लिया, हमको उसने ठग लिया। अचानक एक दिन गुजरात की दो लड़कियाँ आई, उसने अपनी पूरी कहानी बताई कि कैसे एक कास्टिंग वाले ने उनसे 2 लाख रुपया लिया कि तुमको हीरोइन बना दूंगा, तुमको इस सीरियल में ला दूंगा, उस सीरियल में ला दूंगा। तो ये सब तो एक पार्ट है, हम तो समझते हैं कि एक पार्ट है, होता ही रहता है इंडस्ट्री में। लेकिन आज जो मुहिम दिनेश जी ने चाहे और हमारे जो लोग हैं, इन लोगों ने जो छेड़ा है, तो मैं अपनी संस्था यानी कि अपने संघ के तरफ से आपको एक चीज़ का और आश्वस्त करता हूँ कि आप जिस दिन जगे हैं उसी दिन सवेरा हुआ है। मैं कई बार कहा हूँ कि ये कास्टिंग का, डायरेक्टर का कोई एसोसिएशन नहीं है। नतीजा ये होता है कोई भी बाहर से आता है, आता है वो एक्टर बनने के लिए। आप, मैंने सर्वे किया, मैं 3 बजे 4 बजे सुबह में कभी कभी जाता हूँ कुर्ला स्टेशन, किसी कोने में खड़ा होकर ट्रेन से उतरने वाले पैसेंजर को देखता हूँ, और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि पूरे देश से जो ट्रेनें आती हैं मुंबई, उसमें लगभग 60% लोग हमारे इंडस्ट्रीज़ के लिए आते हैं। किसी को स्पॉट बॉय बनना है, किसी को एक्टर बनना है, किसी को प्रोड्यूसर बनना है, किसी को डायरेक्टर बनना है, मैं दावे के साथ कहता हूँ 60% लोग आते हैं। उसमें बहुत लोग सफल होते हैं, बहुत लोग असफल भी होते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको लगता है कि अब कोई काम नहीं है, तो वो एक कार्ड बनाते हैं, फलाना मल्होत्रा, फलाना सिंह, और नीचे लिख देते हैं कास्टिंग डायरेक्टर, कहीं का एक पता दे दिया, और वो उसी हब में घूमते रहते हैं। आप यकीन मानिए, हिमांशु भाई तो हमको बहुत दिनों से जानते हैं, जब मेरी ऑफिस खुली थी तो बाकायदे मैंने एक कमरे के ऊपर लिखा था पिटाई कक्ष, और मैं ऐसे कम से कम 8 लोगों को जेल भेजा उस समय से 5 साल पहले, और अभी भी आज भी मेरी गाड़ी अगर लगी रहती है ओसीवाड़ा के कहीं सामने में, तो मैं दावे के साथ करता हूँ कोई भी फर्जी कोऑर्डिनेटर कास्टिंग वाला उधर नहीं घूमता है। फर्जी किसको कहते हैं हम लोग, जिसके बहकावे में हम लोग आते हैं, उनकी निगाहें इतनी तेज होती है कि वो आपको खड़ा होकर समझ जाएंगे कि ये लड़का नया आया है, ये लड़की नई आई है इंडस्ट्रीज में, और उसी को अपने वो जाल में फंसाते हैं। मैं तो एक ही बात कहूँगा कि आज आप लोग जगे हैं, एसोसिएशन बनाइए, और जो फर्जी लोग हैं आप लोग ही मिलकर उनको दूर कीजिए, क्योंकि आप लोग अगर उनको दूर नहीं करेंगे तो आज 5 हैं, कल 10 होंगे, परसों 15 होंगे, और बदनाम कहीं ना कहीं अगर हमसे कोई पूछे तो पूरा कास्टिंग डायरेक्टर बदनाम हो रहा है इंडस्ट्रीज में किसी न किसी रूप में। लड़के हों या लड़कियां हों, वो बेचारी मेहनत करते हैं, लोग अपने मर्जी से जाते हैं। अभी जिसे हमारे बंधु ने कहा कि मैं दादे के साथ कहता हूँ, मैं भी तो एक्टर हूँ, कि कितना स्ट्रगल करना पड़ता है घर में। अभी एक लड़ाई हमारी हर चैनल से शुरू होने वाली है कि भाई जो कैमियो आर्टिस्ट है, जिसको 5 दिन का काम मिलता है, आखिर उसको 3 महीने के बाद पेमेंट क्यों देते हैं आप। अभी उसकी भी लड़ाई, अभी हमने कलर्स को, स्टार प्लस को, सोनी को, सबको लिख के दिया है कि अगर कोई भी प्रोड्यूसर अगर किसी कैमियो आर्टिस्ट को लेता है, मैं आपको एक उदाहरण बताता हूँ, ये कॉन्टिलो, अभी मनु सिंह से मेरा झगड़ा भी इसी बात से हुआ था, एक लड़का मेरा ही मेम्बर था, वो बेचारा 3 महीना तक भटका, कोई काम नहीं मिला। जिस दिन उसको 3 दिन के लिए काम मिला था, मैंने उसके चेहरे पे वो खुशी देखी थी, लगता था ऐसे कि जैसे उसको पूरा जन्नत मिल गया, और वो मेरे सामने मेरे से छुपा के वो बात कर रहा था, अपनी मम्मी को कह रहा था कि मम्मा हो गया काम, अब तुम टेंशन मत लो, तुमसे हम पैसा नहीं मांगे, अब हो गया, ऐसे हमारा काम शुरू हो गया। यकीन मानिए, जब वो काम किया, 3 महीने हो गए, उस बच्चे को पैसा नहीं मिला, 2 महीने के बाद वो घर भी जा चुका था। फिर वहाँ से उसने मुझे फ़ोन किया कि सर हम तो वापस आ गए, क्योंकि उस काम के बाद मुझे कोई काम नहीं मिला और आज तक वहाँ से पैसा भी नहीं मिला। देखिए, छोटी छोटी चीज़ें हमारे, हम तो कास्टिंग डायरेक्टर लोग जो भी यहाँ बैठे हैं, उनको भी मैं कहता हूँ कि आप प्रोड्यूसर के भी बहकावे में मत आइए, आप आर्टिस्टों के साथ जस्टिस कीजिए, क्योंकि बड़ी मुश्किल से एक आदमी कलाकार बनता है। ये बात हमेशा ध्यान रखिए कि आज आपके माता पिता जो भी आर्टिस्ट बैठे हैं, वो क्या सपने देखते होंगे। हम तो अब तो बूढ़े हो गए, हमको तो बूढ़ा ही कह सकते हैं, लेकिन जो नया जनरेशन आता है, जो नई बच्चियां बेटियां आती हैं वहाँ से एक्ट्रेस बनने के लिए, उनके घर में रोज सपने देखे जाते हैं कि कल मेरी बेटी या मेरा बेटा कोई मुझे आज व्हाट्सअप करेगा, मम्मी मैं जा रही हूँ आज शूट में। ये सारे सपने जो आपके परिवार के लोग देखते हैं,
उनको पूरा कीजिए और बड़े मेहनत से काम कीजिए। इंडस्ट्री में मेहनत से भी काम मिलता है। शॉर्टकट जो भी अपनाना चाहता है उसको हरासमेंट होता ही है। मैं तो यही तो मानता हूँ कि कभी भी को बहकावे मत आइए ना। आप अगर बहकावे में आएंगे तो बहकाने वाले लोग बहुत हैं हर कदम पे। हम तो सुख दर्पण दीवार के अंदर, दुख दर्पण चौराहे पर, और एक दुल्हन है शीश महल में, एक दुल्हन चौराहे पे, बड़े अमीरों के खिड़की पे झूले रेशम के पर्दे, और कहीं पे बेटा माँ की खातिर मांगे कफन चौराहे पे। आज की सीता रोड़ो कहती कोई तो मुझको राम मिले, एक राम तो नजर ना आए सौ रावण चौराहे पे। आप देखिए, आपको खुद अपने आप को संभालना है, आपको खुद अपनी लड़ाई लड़नी है। हम तो अपनी हमारी जो बेटियां हैं उनको मैं कहता हूं कि आप डरो मत किसी से। अगर एक एसोसिएशन होता है, एसोसिएशन का काम ही यही होता है कि आपके हक की लड़ाई लड़े। आप चलिए हमारे साथ उसी वाला पुलिस चौकी में, देखता हूं कि कौन इंस्पेक्टर आपका केस फाइल नहीं करता है। आपको चलना पड़ेगा। जब समूह में ताकत होती है, इंडिविजुअल कोई ताकतवर नहीं होता है। मैं कहूं कि मैं अध्यक्ष हूं, मैं बहुत ताकतवर हूं, मैं ताकतवर नहीं हूं। आज गुजरात में 5.5 लाख मजदूर हमारे मेंबर हैं, इसलिए आज मैं गुजरात में ताकतवर हूँ। और 3-3 बार प्रधानमंत्री से अवार्ड लिया हूँ, राष्ट्रपति से अवार्ड लिया हूँ, वर्कर्स के लिए काम करने के लिए। बाकी से एक्टिंग के लिए तुमको कोई अवार्ड थोड़े मिला है। हम तो छोटा मोटा एक्टर हैं, क्योंकि शौक भी आए थे उसी के लिए। 10 दिन काम मिलता है, उसी में मस्त रहते हैं। बाकी हम जो है सो हिमांशु भाई को फ़ोन करते रहते हैं हमेशा, हिमांशु भाई हमारा काम कब करेंगे आप, हम भी तो एक्टर हैं। तो यही आप लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे कि ये जो आज की जो शुरुआत आप लोगों ने की है, ये बहुत अच्छी शुरुआत है, इसको व्यर्थ जाने मत दीजिए। ऐसा नहीं कि एक दिन बैठ गए, फोटो खिंचा लिए, व्हाट्सअप कर दिए कि देखो इतने चैनल वाले आए थे, हिमांशु भाई भी हमको जानते हैं, कल से बात ख़त्म। आप ये मान के चलना कि विजयदशमी है आज, और आज से ऐसे रावणों का संहार करने के लिए जब आप निकलोगे, शुरुआत करोगे, तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि आने वाला दशहरा तक हमारा फिल्म इंडस्ट्री का ये जो छोटा मोटा गंदगी है, इसके लिए आपको नहीं बैठना पड़ेगा। आपको किसी न किसी क्रिएटिव काम के लिए बैठना पड़ेगा, क्रिएटिव सोच के लिए बैठना पड़ेगा। आज जिनके भी समय गए हैं, कहीं ना कहीं इसलिए समय गए हैं कि हमारी इंडस्ट्री जब गंदी होती जा रही है, और लोग कहते भी, अभी इन्होंने लोगों ने कहा ना कि किसी के पापा कहते हैं मत करो वहाँ काम, बहुत गंदा है, मत करो वहाँ काम, बहुत गंदा है। आप किसी भी कॉरपोरेट में भी जाएंगे, सब जगह गंदगी रहती है। अब आपको साबित करना है कि आप कितने अच्छे हैं। फिर से तमाम पत्रकार बंधु जो यहाँ आए हैं, सबको आज दशहरा की ढेर सारी शुभकामनाएँ। और आपके लिए जो लिखते हैं, उनके लिए एक शेर बोलूँगा कि आंधियाँ गम की चलेगी तो समर जाऊँगा, मैं तो दरिया हूँ समंदर में उतर जाऊँगा, मुझको सूली पे चढ़ाने की ज़रूरत क्या है, मेरे हाथों से कलम छीन लो मर जाऊँगा। आप लोग हमारे लोकतंत्र के चौथे स्तंभ हैं, ये आप लोगों की जवाबदारी बनती है। हिमांशु भाई तो खैर आप लोगों को लेके आते हैं, लेकिन आप लोगों को भी कहीं लगे समाज में कि ऐसी चीज़ें हो रही हैं। एक बार मेरे साथ भी बहुत बड़ी ऐसी घटना घटी थी, लोगों ने मुझे ट्रैप करने की कोशिश की थी। मैंने उस समय कहा था ये लोग, ये फर्जी पत्रकार, मैं उसमें कहा था, हमारे कुछ बंधु हैं इसमें, मैंने कहा था कि ये कुछ लोग ऐसे हैं जो पत्रकारिता को भी बदनाम करते हैं, और रोज ये किसी न किसी बिल में हाथ डाल के किसी न किसी चूहे को पकड़ते थे। गलती से एक दिन उन्होंने जिस बिल में हाथ डाला, उसमें फूल सिंह जैसा गेहूमन सांप बैठा हुआ था, और आज वो चैनल बंद भी हो गया, सब लोग जानते हैं, हिमांशु भाई भी जानते हैं, TV24। उसने हमको ट्रैप करने का कोशिश किया था, एक देवड़ी लड़की को पूरा दारू पिला के पुलिस स्टेशन ले गया, बोला कि उस पर केस करो, 10 लाख रुपया उससे उस लेंगे, तुमको 5 लाख देंगे, तुम्हारा भी जीवन बन जाएगा और हम भी एक वैन खरीद लेंगे। लेकिन आज उन्होंने गलत किया था, और इसीलिए मैं कहता हूँ किसी को भी गलत करना नहीं और किसी से डरना नहीं। जब गलत नहीं करोगे तो बड़े से बड़े तूफान से आप टकरा सकते हो, गलत करोगे तो आपको हमेशा पतली गली से ही निकलना पड़ेगा। फिर से एक बार सबको दशहरे की हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद। और आज से एसोसिएशन का काम आप लोग कीजिए, जो फर्जी लोग हो उसको आप पीटिए, कहीं अगर जरूरत पड़ती है हमारी तो हमारे गाड़ी में जाके चेक कीजिए, 3 डंडा हमेशा पड़ा रहता है हमेशा। मैं ही वो आदमी हूँ जो राज ठाकरे जी के यहाँ पिछले छठ में, जब वो बहुत परप्रांतियों को बोलते थे, मैं अकेला तिरंगा लेकर उनके घर पर पहुँच गया था कि आइए, अगर आपको लगता है कि एक नॉर्थ इंडियन को मारने के बाद 5 महाराष्ट्रियन को आप रोजगार दे सकते हो, तो मैं मार खाने के लिए आपके पास आए हो, आप मुझे पीट लो, ये 5 महाराष्ट्रियन को रोजगार दो। मैं वो ऐसा व्यक्ति हूँ बंधु, जो न गलत करता हूँ और न किसी से डरता हूँ। माँ भगवती हमेशा मुझे ताकत देती है इस बात के लिए
कि सही चीज़ों के लिए लड़े, और मैं आप लोगों के लिए भी लड़ूंगा। अभी रीना सैनी ने कहा था मुझे, अभी मुझे पता नहीं था, उसने कुछ मुझे कहा था और मुझे ये पता नहीं था कि मैं जिस आदमी को बचा रहा हूँ उसने इनके साथ गलत किया था। मैंने बचाया भी एक आदमी को, अभी इनको बताया भी, सोहन ठाकुर कोई कास्टिंग डायरेक्टर है, उसने इनके साथ कुछ मैंने बदतमीजी किया और वो आदमी मुझे बार बार फ़ोन करता था, सर मुझे बताइए ऐसा हो गया, वो लड़की फ्रॉड है, ये कर गया। अभी मुझे क्या पता कि हमसे मैंने कहा भी कि मैं आपसे ही क्षमा चाहता हूँ कि अगर आपके साथ ऐसा हुआ। मुझे उसमें पता नहीं था कि सोहन ठाकुर किसके बारे में बोल रहा था, रीना सैनी बोलता था, लेकिन मुझे नहीं मालूम कि आज आपसे मुलाकात होगी। आज दसवीं है, मैंने आपको ना जानते हुए मैंने उसकी थोड़ी सी मदद की थी, इसके लिए मैं आपसे भी क्षमा चाहता हूँ, है ना। और बाकी सबको बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की, भारत माता की। अब किसी को कुछ पूछना हो तो हमसे पूछिए, हमको बड़ा अच्छा लगता है जब। आपको पता है कि संविधान, आप जाइए गूगल पे, यूट्यूब पे, एक मैंने एल्बम 8 साल पहले निकाला था जिसमें 7 गाने मैंने गाए थे, सारे वीडियोज हैं, हरी भरोसे हिंदुस्तान। उसमें मैंने कहा था कि संविधान में संशोधन होना चाहिए, नॉट इन फिल्म इंडस्ट्रीज, संविधान में संशोधन होना चाहिए। जब एक सरकारी कर्मचारी 60 और 62 साल की उम्र में रिटायर हो सकता है तो हमारे देश के नेता क्यों नहीं, देश के नेता को भी 65 ईयर्स में रिटायर होना चाहिए। मैंने जितनी मेरी ताकत है नसीम भाई, मैं हमेशा आवाज़ उठाता हूँ। आप तो समझते हैं इस बात को कि हर आदमी की अपनी कैपेसिटी होती है। कुछ आवाज़ें ऐसी होती हैं जो बंद कमरे में गुम हो जाती है, कुछ आवाज़ें ऐसी होती हैं जो आपके पत्रकारिता के माध्यम से बाहर गूंजती है, और जब गूंजती है आवाज़ तो उस बात पर लोग तैयार होते हैं। देखिए एसोसिएशन की बात करता हूँ, इतने सारे एसोसिएशन हैं अभी मुंबई में, इतने सारे खुल गए, प्रोड्यूसर के 4-5 एसोसिएशन हो गए, इम्पा इम्पिटिटी एसोसिएशन तो खुलते रहेंगे, लेकिन ताकत हमारे इंडस्ट्रीज़ की, हमारे एक्टर्स हैं, ताकत हमारे इंडस्ट्रीज़ का, हमारा स्पॉट हुआ है, जो भी वर्कर्स काम करता है इसमें वही हमारी ताकत है। और इसमें भी कुछ ना कुछ होगा, देखिए अभी तो जगह है ना, हो सकता है कुछ ना कुछ हो। ये साजिश खान जैसे ये जो लुटेरे हैं, जो बहु बेटियों के असमत से लूटते हैं, अरे हमारा बस चले, हमने साथ चले ना, अभी उसके घर में घुस के मारे साहब। आज हम दशहरा क्यों मनाते हैं, बुराइयों पर अच्छाई की, रावण का पुतला क्यों दहन करते हैं, क्योंकि रावण को हम गलत मानते थे इसलिए उसका पुतला दहन करते हैं। इससे बढ़िया मौका क्या, अभी एक सोनिया सिंगर कैसा की थी, उसने हमको फ़ोन की सुमान सुबह कि सर देखिए ऐसे ऐसे वो प्रोड्यूसर हमको 3 दिन से रोज कहता है सामने आओ ना, बियर पीते सामने, हमने आज तुम जाओ नीचे, नीचे 2-4 लड़के को मैंने भेजा, गई वो और चप्पल से लिटरली, मेरे पास वीडियो है, मैं उस लड़की को सैल्यूट करता हूँ, घुस के उस बिल्डिंग में गई, उसके कमरे में और कुत्ते की तरह मारी, वो आज प्रोड्यूसर भाग भी गया, मोबाइल वाइल सब चेंज कर लिया। जब तक हमारी ये दुर्गा नहीं जगेगी ना, तब तक कुछ नहीं है। ये आप हमेशा ध्यान रखिए, हमारी जो छोटी छोटी बेटियां हैं ना बहनें, इनको जगना पड़ेगा। साजिद खान ने अगर उनके साथ ऐसा किया तो मैं अभी चलता हूँ गाड़ी से, अभी उसके घर पर आपको साथ लेकर चलता हूँ, जो कैमरा वाले को लेकिन बाट डंटा से ठीक कर दूंगा, मैं जल जाऊँगा उसके लिए, अच्छाई में जल जाना चाहिए। यस आई एम रेडी टू डू, क्योंकि जहाँ हक न मिले वहाँ लूट सही, जहाँ सच न चले वहाँ झूठ सही, चल के उसको पीटेंगे देखिए अपने आप सही हो जाएगा। क्योंकि ऐसे दरिंदे क्या पुलिस को क्या करेंगे, कंप्लेंट करेगी पुलिस को 10,000 रुपया मिल जाएगा, मैं तो दावे से करता हूँ 10,000 मिलेगा बात खत्म। ऐसा नहीं कि इन्होंने वो पुलिस में नहीं गई थी, गई होगी पुलिस में, ये तो इन्होंने तो केस किया था बकायदे पुलिस में, क्या हुआ। अब ये फोन करके पुलिस को फॉलो कर रहे हैं, पुलिस इनको फॉलो नहीं कर रहा है क्योंकि वहाँ उस आदमी ने 10-20 हज़ार दे दिया होगा। ये हमारा देश का सिस्टम है, लोकतंत्र का ये ऐसा खराब सिस्टम है साहब कि आज एक आम आदमी अगर परेशान होता है तो कहीं ना कहीं हमारे सिस्टम दोषी है। इसलिए खुद लोग कहता है कानून हाथ में नहीं लो, मैं कहता हूँ कानून हाथ में लो तभी तुम अपनी रक्षा कर पाओगे। आप बाहर निकलेंगे कोई आदमी डंटा से प्रहार करेगा आप पे तो आप बोले नहीं हमको मत मारिए, हम जाते हैं पुलिस के ऊपर आकर केस करने के लिए। अब वो महात्मा गांधी वाला समय नहीं है कि एक थप्पड़ मारो दूसरा गाल दे दो, एक थप्पड़ मारे दो थप्पड़ मारेंगे तभी सामने वाला सही होगा। मैं अपनी मैंने भावना थोड़ा सा कुछ जो भी लगा हो, अगर किसी को गलत भी लगा हो तो इसलिए मुझे क्षमा कीजिएगा, मैं ऐसा ही हूँ और ऐसा ही करता हूँ। जब भी गलत होगा तो अपने हाथ से पीटूंगा, दूसरे का इंतजार नहीं करूँगा। इसलिए इन लोगों को भी कहता हूँ आपको लगे कल चलिए, आप बोलिए हमको समय दीजिए, मैं एसोसिएशन का अध्यक्ष हूँ, आप बोलिए जिस दिन बोलेंगे आपको मैं लेके चलता हूँ साजिद खान के घर में, पुलिस अरेस्ट करेगी तो मुझे अरेस्ट करेगी, मैं अरेस्ट होने के लिए तैयार हूँ। अगर मेरे जेल जाने से इंडस्ट्रीज की थोड़ी सी गंदगी अगर दूर होती है तो मुझे जेल जाना ही चाहिए इस काम के लिए। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम रीना सैनी है। सबसे पहले तो थैंक यू विशाल जी को जिन्होंने मुझे यहाँ बुलाया, मेरे को याद रखा, मेरे केस को याद रखा। मेरे साथ जो इंसिडेंट है वो ये है कि सोहन ठाकुर नाम का एक कास्टिंग डायरेक्टर है जिसे मैं एक साल से परिचित थी और मेरे एनएसडी के एक सर हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहती उनका, उनके थ्रू मैं मिली थी सोहन ठाकुर से। मुझे ऑडिशंस के लिए वो बुलाते रहते थे, चैटिंग भी होती थी मैसेजेस में ऑडिशन से रिलेटेड, या वो मुझे बहुत दिल बहुत भेजते रहते थे। तो वो ये भी बोलते थे कि अरे ये तो मेरा मतलब नेचर ही है, ये मैं ऐसे ही भेजता हूँ, तो बुरा बुरा मत मानना इस सब चीज़ों का। मैंने कहा ठीक है। एक बार मैं उनसे मिली, ऑडिशन ही हो रहा था कोई, उन्होंने कहा कि मैं श्री जी के बाहर गाड़ी लगा हुआ है, मेरा ATM है इसके बाहर, तो तुम वहाँ आ जाओ, मैं जल्दी में हूँ, मुझे कहीं निकलना है। तो मैं गई गाड़ी के पास, मैंने कहा बाहर मिलते हैं, बाहर आ जाइए। तो कहते हैं नहीं नहीं फटाफट हम बात करेंगे, बैठो। तो क्योंकि आगे एक बच्चा बैठा हुआ था उनके ड्राइवर सीट के बगल में, 6 साल का बच्चा था, मैं पीछे बैठने के लिए दरवाज़ा खोलने लगी। उन्होंने कहा नहीं आगे बैठो। मैंने कहा आगे तो बच्चा है। अरे तो खड़ा हो जाएगा, आगे बैठो। मैं आगे बैठ गई। अब वो फ़ोन पे बात कर रहे हैं किसी से, पहले तो मैं बैठी रही हूँ और वो फ़ोन पे बात करते करते मुझे देख रहे हैं। मुझे लग गया था कि बहुत अजीब सिचुएशन है ये, मतलब कुछ अच्छा फील नहीं हो रहा था मुझे। उन्होंने फ़ोन रखा, उन्होंने मुझे बोला कि क्या चल रहा है रीना आजकल, खर्चा कैसे चल रहा है तुम्हारा। मैंने कहा कि मैं योगा ट्रेनर हूँ, योगा करवाती हूँ और सपोर्ट है घर से, सेविंग्स हैं, चल जाता है। सडनली उन्होंने हाथ रखा मेरी थाई के ऊपर और वो गलत तरीके से वहाँ पे हाथ फेरने लगे। मुझे लगा कि ये क्या हो रहा है। फ़ोन वापस बजा उनका, वापस फ़ोन पे हाथ गया, मैंने अपना हाथ अपनी थाई से ऐसे कवर किया। तो मुझे लगा कि हो सकता है वो ऐसे ही होगा। आप उस सिचुएशन में ना समझ नहीं आता है आपको कि ये इंटेंशन वाइज हो रहा है या ये ऐसे ही हो रहा है, या हो सकता है कि उसका नेचर ही हो ऐसे बात करने का, समझ नहीं पाते उस सिचुएशन में। बहुत नम थी मैं और बहुत वाइब्रेट भी कर रही थी, नर्वस हो गई थी, बच्चा भी था, बच्चा भी नर्वस मुझे लग रहा था, वो जब पीछे देख रहा था उसे भी अजीब लग रहा था। तो मैंने जब अपना हाथ रखा तो उसने मेरा हाथ हटाया और वापस वो वही करने लगा। तब मुझे क्लिक हुआ कि नहीं, ये तो इंटेंशन वाइज ही हो रहा है, ये इसमें इसका इंटेंशन ही है, ये कुछ कोशिश कर रहा है, कुछ ट्राई आउट कर रहा है मेरे साथ। मैंने कहा कि ठीक है सोहन, मैं निकलती हूँ, मैं ऑडिशन देके मैं निकलती हूँ। कहते ऐसी सूखी सूखी चली जाओगी। मेरे को लगा ये आप किस भाषा का मतलब। तो बोले अरे मतलब हम मिलते हैं तो हाथ मिलाते हैं, हग करते हैं। मैंने कहा हाँ करते हैं, लेकिन जब हम बाहर होते हैं, खड़े होते हैं, बाहर मिलते हैं तो गाड़ी में क्या। तो कहते हैं अच्छा तुम्हें ये बताओ तुम्हें मेरा टच कैसा लगा। मैंने कहा आप ये क्या, आप क्या बात कर रहे हैं ये। अच्छा चलो ठीक है जाओ, हाथ तो मिला लो। तो मैंने ऐसे हाथ मिलाया और उसने उसको टेकन फॉर ग्रांटेड लिया, वो एकदम से ऐसे आया, उसने नेक पे किस कर दिया मुझे। मैं बहुत घबरा गई थी, मैं कुछ रिएक्ट नहीं कर पाई, ना मैं थप्पड़ मार पाई ना कुछ, मैं बस गाड़ी से निकली और मैं वहाँ से चली गई। 2 दिन तक मैंने ये इंसिडेंट किसी से भी शेयर नहीं किया, मतलब किसी से भी नहीं, मैं मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं कैसे रिएक्ट करूँ। मैंने उसको मैसेज किया, मैंने कहा सोहन आई थॉट यू आर अ गुड ह्यूमन बींग, तुम हमेशा अपनी माँ के साथ फ़ोटो लगाते हो, जय माँ जगदम्बे माँ, और हमेशा लिखते हो आई रिस्पेक्ट वुमेन, तुम्हारे फेसबुक पे कास्टिंग काउच को लेके एक पोस्ट भी शेयर हो रखा था। तो मतलब मैं तो बेवकूफ़ थी कि मैं तुम पे ट्रस्ट कर रही थी, तो आर यू फीलिंग सॉरी फॉर दैट बिहेवियर। उसका कोई रिप्लाई नहीं आया। उसने मेरे को एक काम देने के लिए एक स्क्रिप्ट भेजी कि ये तुम रिकॉर्ड करके मुझे भेज दो फटाफट। मैंने उसका रिप्लाई नहीं किया। उसके बाद दशहरा आया। अब हम क्या करते हैं ना एक्टर्स, सारे कास्टिंग डायरेक्टर्स को फॉलो करने के लिए जब कुछ फेस्टिवल होता है तो हम एक फॉरवर्ड मैसेज करते हैं ग्रुप में कि ये दिखाने के लिए कि सर मैं हूँ, आई एम हियर, ये ऐसा बोलते हैं हमारे जो फ्रेंड्स होते हैं कि ऐसा करना चाहिए। तो उसको भी वो दशहरा वाला मैसेज चला गया, उससे उसको लगा कि मैं नॉर्मल हो गई हूँ। तो उसने मुझे फ़ोन किया,
हमारी फ़ोन पे बात हुई तो वो बोलते हैं कि वो तुमने स्क्रिप्ट रिकॉर्ड करके नहीं भेजी रीना अभी तक। मैंने कहा कि देखिए वो मैं भेज दूँगी, लेकिन मेरे मैंने जो आपको मैसेज किया उसकी कोई प्रतिक्रिया तो दो कि आप सॉरी फील कर रहे हो, और अगर नहीं कर रहे हो, आपको लगता है कि नहीं ये तो कोई बड़ी बात नहीं है, तो वो भी मुझे बोलो, बट पहले आप उस मैसेज का मुझे रिस्पॉन्स दीजिए, उसके बाद मैं आपका ये स्क्रिप्ट और ये सब मैं बाद में देखूँ, क्योंकि मेरे को आपने हर्ट किया है अंदर से बहुत ज़्यादा। मैं दो दिन तक मतलब सन्नाटे में भी मैं किसी से बात नहीं कर पा रही हूँ, मैं बहुत नर्वस फील कर रही हूँ, तो आपको पहले उसका। तो वो बोलते हैं कि तुम ना कल से मेरी मम्मी को योगा सिखाने आ जाओ, और मतलब ऐसे बात कर रहे हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। मैंने फिर बोला कि देखिए आप पहले आप उस मैसेज का रिप्लाई करो मुझे। देन ही गॉट इरिटेटेड एंड ही सेड वो कोई बड़ी बात नहीं थी रीना, और हम तुम ऐसा सोचो कि कुछ हुआ ही नहीं था, और अगर तुम ये किसी से भी बोलती भी हो, शेयर भी करती हो, तो इससे तुम्हारी बदनामी होगी, इससे मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा। वहाँ मुझे सडनली लगा कि मेरी क्यों बदनामी होगी, मैंने तो ऐसा कुछ किया नहीं, मतलब गलती तो आपकी है और आप बोल रहे हो कि मेरी बदनामी होगी। तब फिर मैंने अपने दोस्तों से धीरे धीरे उस इंसिडेंट को शेयर किया। उसमें बहुत सारे लोग थे, वो सर जिनके थ्रू मैं मिली सोहन ठाकुर से, NSD ग्रेजुएट हैं और काफ़ी काम किया है, और वही वुमेन एम्पावरमेंट को लेकर बात करते हैं, वुमेन एम्पावरमेंट को लेकर उन्होंने शॉर्ट फिल्म बनाई थी। वो मुझे बोल रहे हैं कि रीना मैं इसमें तुम्हारे साथ नहीं हूँ, मुझे दुख है कि मैंने तुम्हें उससे मिलवाया और उसने तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था, उसे एटलीस्ट तुम्हारे साथ तो नहीं करना चाहिए था। तो वहाँ भी मेरा भ्रम टूटा, मैंने कहा ये क्या मतलब, आप बहुत नकली लोग हो जो बहुत बड़ी बड़ी बात करते हो, आप लोग को जब कर्म करने पे आता है तो आप लोगों से कुछ नहीं हो रहा है। तब फिर मैंने एक फेसबुक पे पोस्ट डाला जिसमें मैंने उसका नाम मेंशन नहीं किया था, फिर सबने बोला तो मैंने नाम मेंशन किया उसका, उसने रिस्पॉन्स दिया अपने फेसबुक अकाउंट पे, और वहाँ पे उसने मुझे जूनियर आर्टिस्ट लिखा, मेरा एक डांस का वीडियो उसने शेयर कर दिया, मेरे दो फोटोज़ उसने शेयर कर दिए, मेरा पोस्ट का स्क्रीनशॉट शेयर, और बहुत गंदे तरीके से उसने रिएक्ट किया और बहुत गंदा गंदा कुछ लिखा। उसके बाद मैंने उसकी FIR की ओशिवारा पुलिस स्टेशन में जाके। वहाँ जाने के बाद मतलब वो बहुत बड़ा डिसीजन था मेरे लिए, तो मेरे को अपने पेरेंट्स को बताना ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि फेसबुक के पोस्ट से तो आप अपने रिलेटिव्स को हाइड कर सकते हो प्राइवेसी में जाके कि वो पोस्ट ना देखे। तो मैंने अपने पेरेंट्स को बताया, पापा से बात की, पापा को इंसिडेंट बताया, सब डर गए थे बहुत, लेकिन मेरे कुछ बहुत अच्छे दो दोस्त हैं जिन्होंने बोला कि मैं हम बात करेंगे अंकल आंटी से, तू करना चाहती है तो तू कर। उस केस के बाद से वो 2 तारीख को मैंने FIR किया था, 24 तक वो गायब हो गया था, और 28 को मैंने फ़ोन किया पुलिस स्टेशन तो मुझे पता चला कि वो एंटीसिपेट से बेल पे बाहर है। तो मेरा सवाल ये था कि ये मुझे पूछना पड़ रहा है कि क्या हुआ क्या हुआ, आप लोग मुझे क्यों नहीं इन्फॉर्म कर रहे हो कि रीना अभी वो एंटीसिपेट से बाहर है, या केस ये चल रहा है ये चल रहा है। तो इस तरह की कोई मुझे, मैं पुलिस को ही फॉलो किए जा रही हूँ, वो मुझे कुछ रेस्पॉन्स नहीं दे रहे। इवन मैंने महिला आयोग को भी लिखा था, मैं मुंबई पुलिस सब कमिश्नर के पास भी गई थी, मैंने उन्हें भी मेल किया था FIR से पहले। तो जो लोग ये बोल रहे हैं कि कुछ एक्शन क्यों नहीं ले रहे हो, तो पुलिस में जाने से भी मतलब मैं अगर बताती हूँ मैं गई, लेकिन आई एम नॉट सेटिस्फाइड। और कई बार तो मुझे ये भी लगता है कि कुछ होगा, क्योंकि सोहन ठाकुर मुझे मेरे एक NSD से ही पास आउट है वो भी, और अभी डायरेक्ट करते हैं प्लेस, उनसे फ़ोन करवा रहा है कंटिन्यूसली कि 2 से 3 बार मेरे पास उनका फ़ोन आया, मैंने रिकॉर्ड भी कर लिया। अब तो वो सुलहनामे के लिए मुझे बार बार बोल रहा है कि सुलहनामा कर लीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है, सुलहनामा आपकी मर्ज़ी से ही होगा, आप जो बोलोगी वो करेगा। पर मैं एग्री नहीं हुई हूँ, मैंने कहा मेरे साथ कुछ गलत हुआ, मैंने एक्शन लिया। वैसे भी अब उसका मुझे कब न्याय मिलेगा नहीं मिलेगा, और न्याय जो डिले होता रहता है ना, जस्टिस जो डिले हो रहा है वो भी न्याय ना मिलने के बराबर ही होता है, मुझे तो ये लगता है। और मुझे बिल्कुल, जो लोग ये बोल रहे हैं कि इतना टाइम कैसे लग गया, मुझे भी 2 दिन लगा था, और कुछ लोगों को बहुत टाइम इसलिए भी लग रहा है क्योंकि एज अ गर्ल मैं समझ सकती हूँ, और लड़कों के साथ भी हैरेसमेंट होता है, बचपन में भी हैरेसमेंट होता है, घर से शुरू हो जाता है, पेरेंट्स तो यही बोलते हैं ना अवॉइड करो बेटा अवॉइड करो, या जो हैरेस कर रहा है उसको बचाने की कोशिश या उसको अवॉइड करना सिखाते हैं। अब जब आप इतना अवॉइड करना सिखा रहे हो, तो आप हमसे क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो कि हमें कोई हैरेस करे और हम हैंड टू हैंड बोल दें? ये तो पर्सन टू पर्सन मैटर करता है ना कि किसकी परवरिश कैसे हुई है। कोई लड़की बहुत बोल्ड होती है, स्ट्रॉन्ग होती है, वो थप्पड़ भी रख के आ जाती है, और कोई लड़की होती है जो
सब कुछ सह के चुपचाप आके नर्म सी आके अपने कमरे में बस बैठ जाती है, वो नहीं बोल पाती है। तो ये पर्सन टू पर्सन, और ये भी मैं बोलूँगी कि जो लोग इस तरह का हैरेसमेंट कर रहे हैं, मैं नहीं बोलती उनसे आप लोग रूडली बिहेव करो, वो बीमार लोग हैं, उनको काउंसलिंग की ज़रूरत है कि वो ऐसे क्यों हैं, ऐसा क्या उनको दिखता है कि ना उनको बच्चा दिखता है, और वॉलपेपर में वो अपना माँ के साथ फ़ोटो लगा रहे हैं, और एक वो भी स्त्री है, और वो जिस लड़की को हैरेस कर रहे हैं वो भी स्त्री है, उनको वो डिफरेंस नहीं समझ आ रहा है, वो ये किस मानसिकता के बीमार आदमी है। तो उनको मैं तो बिल्कुल ऐसे नहीं बोल रही कि उनको मतलब मार दो काट दो ये करो, अरे उनको वो बीमार है, उनको बीमारों की तरह उनके साथ काउंसलिंग होना चाहिए बकायदा, उनसे पूछो कि भाई ऐसा क्या है कि तुम इस तरह की हरकतें करने लग जाते हो घर में, और मतलब औरतों के साथ, लड़कियों के साथ। बल्कि मेरे को तो ये भी लगता है कि वो बच्चा था साथ में, मेरे को मतलब आई एम डैम श्योर कि वो बच्चे को भी हैरेस करता होगा, क्योंकि ये लोग तो गंदे ही होते हैं ना, मतलब इनको तो कुछ है ही नहीं, इनको लड़का लड़की से भी मतलब नहीं होता है, कुछ लोग तो इतने ज़्यादा बीमार होते हैं मानसिक रूप से। डिटेल है जो इंसिडेंट जो कृतिका जी के साथ हुआ है, वो अभी थोड़ी देर में बस पहुंच रही हैं, वो उसके बारे में पूरा डिटेल में बताएंगी कब क्या हुआ। बट उनका जो बेसिक एलिगेशंस है कि ये है कि उनके ऊपर जो है सेक्सुअल हरासमेंट जो है किया गया, जो कास्ट जो जो डायरेक्टर हैं मिस्टर विकी सदना करके, मिस्टर विकी सिदाना, तो मिस्टर विकी सिदाना ने उनको बुलाया था दिल्ली से पुणे 2013 में, और बुलाने के बाद उन्होंने ये भी कहा कि वो एकोमोडेशन वगैरह का अरेंजमेंट वही करेंगे उनका। फिर वो आई और उन्होंने बोला कि ऑडिशन है, हम आपको काम दे रहे हैं, और ऑडिशन के बहाने बुलाया गया, और उसके बाद बुलाने के बाद उन्होंने कहा कि दूसरा एकोमोडेशन जो है, उन्होंने पहले बोला कि फ़ीमेल के साथ आपको देंगे, बट बाद में उन्होंने कहा कि नहीं आप मेरे घर चलो। फिर वो घर लेके गए, वहाँ उनकी वाइफ भी थी, और वहाँ पर उन्होंने बहुत ही गलत हरकतें उनके साथ करी, और इतना ही नहीं उन्होंने पीने के लिए फ़ोर्स किया, उन्होंने स्मोक करने के लिए फ़ोर्स किया। उसके बाद जो नेक्स्ट डे उनको एक जगह लेकर भी वो गए, जहाँ पे उन्होंने अपने आप को उसके ऊपर फ़ोर्स किया, और उसने बहुत मुश्किल से अपने आप को बचाया। फिर उसकी दूसरे दिन फ्लाइट थी, फिर वो आई वापस। उसके बाद उन्होंने 2016 में वापस उसको कॉन्टैक्ट करने की कोशिश की, लेकिन तब उन्होंने मना कर दिया, क्योंकि शी हैड सम फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स ऑल्सो, तो शी हैड टू गो टू दिल्ली, और वहाँ पे दिल्ली से में जाने के बाद वो वापस आई 2016 में, लेकिन तब उन्होंने उनके साथ कॉन्टैक्ट करने से मना किया। तो ये सारा डिटेल जो है वो आपको बताएंगी। और जहाँ तक लीगैलिटीज़ का क्वेश्चन है, तो आज उन्होंने इसमें कंप्लेंट जो है वर्सोवा पुलिस स्टेशन में फ़ाइल किया है, और वर्सोवा पुलिस स्टेशन ने इसमें कंप्लेंट रजिस्टर किया है, उनका पूरा स्टेटमेंट लिया है, और स्टेटमेंट लेने के बाद उसको FIR में वो कन्वर्ट कर रहे हैं, और मेरे ख्याल में आज ही शायद FIR रजिस्टर भी हो जाएगा उसके अंदर, और जो पुलिस है उसके ऊपर जो सही कार्रवाई है वो उसके अंदर करेगी। अगर इसमें लीगल मैं अगर बताऊं तो ये आज तक हमारे देश में पहले जो सेक्सुअल हरासमेंट को लेकर के कोई प्रॉपर कानून नहीं था, 1997 में 1997 में एक जजमेंट था जो विशाखा वर्सेस स्टेट ऑफ राजस्थान, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया था, और सुप्रीम कोर्ट ने इसमें सारे गाइडलाइंस दिए थे कि जो वर्क प्लेस है वेमेन का, उसमें जो सेफ्टी और जो भी मेजर्स होने चाहिए पूरे गाइडलाइंस मेंशन किए गए थे, और उन्हीं गाइडलाइंस के ऊपर अब तक जजमेंट्स होते चले आ रहे थे, और उसी पे पुलिस भी और अथॉरिटीज़ अपना काम कर रही थी। लेकिन 2013 में 2013 में जो है इसके ऊपर एक बिल लाया गया, 2013 में पास हुआ वो एक्ट बना, जिसको द हरासमेंट ऑफ विमेन जो है एक्ट 2013 बनाया गया, जिसको प्रिवेंट करने के लिए, प्रोहिबिट करने के लिए, रिहैबिलिट करने के लिए 2013 का एक्ट है, जिसमें सारे प्रोविजंस मेंशन किए गए हैं। क्योंकि जो 97 का जो जजमेंट था सुप्रीम कोर्ट का, उसके हिसाब से वो थोड़ा ट्रेडिशनल था, और उन्होंने जो ऑफिस का डेफिनेशन रखा था वर्क प्लेस का, वो ऐसा था कि जो ट्रेडिशनली जो हम सेटअप देखते थे ऑफिस का, उस हिसाब से था। लेकिन ये जो 2013 में जो एक्ट बना, उसमें सारे विमेन को ऑल अक्रॉस कंट्री उसमें लाया गया, और वर्क प्लेस को चाहे वो ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर हो, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर हो, जैसे बहुत सारे अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स भी हैं जो बोलते हैं कि हम एम्प्लॉयमेंट नहीं दे रहे, या हमारा कुछ वो नहीं है, तो हमारे लिए ये एप्लीकेबल नहीं है,
तो इसको दूर करने के लिए उन्होंने हर एक तरीके से जो है विमेन पूरे सेक्टर्स में कवर हो, प्राइवेट, चाहे वो प्राइवेट कंपनी हो या पब्लिक सेक्टर कंपनी हो या कोई ऑर्गेनाइज सेक्टर हो या अनऑर्गेनाइज सेक्टर हो, किसी भी तरीके का सेक्टर हो, तो इन सब को इस एक्ट के अंदर लाया गया 2013 में। और उसके हिसाब से 10 इम्प्लॉयज़ या उसके ऊपर अगर हैं, कोई भी एम्प्लॉयर है या जो भी काम दे रहा है, कोई ज़रूरी नहीं कि एम्प्लॉयर हो, अगर कोई भी उसको काम दे रहा हो तो उसको जो है ये गाइडलाइंस को फॉलो करना है 2013 के एक्ट को, जिसके हिसाब से एक डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर को भी अपॉइंट किया गया है। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर का काम है कि इस तरीके के जो जितने भी कंप्लेंट आते हैं विमेन के, उसके उस कंप्लेंट को बहुत सीरियसली वो ले और इसके ऊपर इमीडिएटली कार्रवाई करते हुए जो है रिपोर्ट सबमिट करे, और अगर लगता है कि एम्प्लॉयर को पनिश करना है तो वो पनिशमेंट करने का भी उसमें उनको पावर दिया गया है। उसके बावजूद भी आज के डेट में देखा जाए तो बहुत सारे जो वर्क प्लेसेज हैं ये सारे गाइडलाइन को फॉलो नहीं कर रहे हैं, और जो फॉलो नहीं करने की वजह से इस तरह से जो है बहुत जगह पे हरासमेंट का जो माहौल है वो बनता जा रहा है, तो इसको दूर करने की ज़रूरत है। और ये एक्ट को इम्प्लाई मुझे लगता है कि करना चाहिए, जो कि एक्ट बनने के बावजूद भी इसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं है, किसी को इसके इन एक्ट्स के ऊपर ना तो किसी को मालूम है, ना जानकारी है, ना ही इसको अमल में लाया जा रहा है, ना ही इसको प्रैक्टिस किया जा रहा है। तो इसमें बाकी जो कृतिका जी का जो मैंने आपको बताया कि जो कास्टिंग डायरेक्टर विकी सिदाना, उनके ऊपर उन्होंने आज कंप्लेंट फाइल कर दिया है, उसको रजिस्टर भी कर दिया है, और मेरे ख्याल में पुलिस आज ही या कल तक जो है उसके ऊपर इमीडिएट अर्जेंट एक्शन लेना शुरू करनी चाहिए। अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं, कोई भी लीगल या कोई भी इशू। देखिए, कमीशन का जो प्रोविजन है ये ऑलरेडी जो 2013 का जो एक्ट है उसके अंदर ही इन्होंने बनाया है कमीशन, और कमीशन का काम है कि इस तरह के जो भी कंप्लेंट्स आ रहे हैं वर्क प्लेसेज में, चाहे वो किसी भी तरीके का वर्क प्लेस हो, जैसे मैंने आपको बताया ऑर्गेनाइज हो अनऑर्गेनाइज हो, किसी भी तरीके का सेक्टर हो, वहाँ पे अगर किसी भी तरीके का कंप्लेंट आ रहा है तो एक कमीशन का काम है कि तुरंत उसके ऊपर कार्रवाई करना और उसका रिपोर्ट बना के तुरंत सबमिट करना फर्दर एक्शन के लिए। तो मेरे हिसाब से कमीशन ज़रूरी है और ये एक सही स्टेप है, एक अच्छा स्टेप है, और ये ऑलरेडी है एक्ट में, तो ऐसा कोई अलग से नहीं किया जा रहा है, ये तो ऑलरेडी सारे चीज़ों को देखते हुए ही एक्ट बनाया गया था। सारे बहस हुई थी पार्लियामेंट के अंदर, उसके बाद लोकसभा से ये पास हुआ, उसके बाद फिर राज्यसभा से ये पास हुआ, मेरे ख्याल में 23 अप्रैल 2013 से ये इनैक्ट हो चुका, प्रेसिडेंट का साइन मिला उसको, इट हैज़ ऑलरेडी कम इन टू एक्ट। देखिए, कन्विक्शन तब होता है जब एविडेंसेस भी उतने होने चाहिए। अब ये जो इंसिडेंसेस हो रहे हैं इसमें बहुत बार हम देखते हैं विटनेसेस या तो हॉस्टाइल हो जाता है, या विटनेस सामने नहीं आना चाहता, या विटनेस गवाही नहीं देना चाहता, कोर्ट में नहीं आना चाहता। तो मुझे लगता है कि हम सबको यूनाइटेडली जो है लोगों को भी ये समझना होगा कि अगर उन्होंने ऐसा इंसिडेंस देखा है और अगर वो विटनेस हैं या कोई भी एविडेंस है इसके अलावा, तो उनको सामने आना चाहिए एज विटनेस और उनको अपना पुटअप करना चाहिए केस को, तभी कन्विक्शन रेशियो जो है या रेट जो है बढ़ सकता है। क्योंकि जनरली जैसे अभी मैंने सुना थोड़ी देर पहले किसी ने कहा एंटीसिपेटरी बेल ले लिया, तो एंटीसिपेटरी बेल से ट्रायल तो नहीं ख़त्म होता है, अगर ले भी लिया तो ठीक है, एंटीसिपेटरी बेल जो है मिल गया तो ऐसा ठीक है, पुलिस अभी अरेस्ट नहीं कर सकती है, लेकिन इन्वेस्टिगेशन जो पुलिस को करना है या जो चार्जशीट सबमिट करना है कोर्ट को, वो तो पुलिस कर ही सकती है। और उसके बाद जो ट्रायल चलता है जिसमें जो विटनेसेस हैं, जिनको अपनी गवाही देनी है, जिनको अपना स्टेटमेंट देना है, उनके स्टेटमेंट के आधार पे कन्विक्शन रेशियो को बढ़ाया जा सकता है इवन आफ्टर दैट। देखिए, प्रूफ तो जैसे कहीं पे अगर किसी को लेकर गया है कोई, वहाँ कोई भी सीसीटीवी फुटेज हो सकता है, आसपास का कोई आदमी विटनेस दे सकता है, हाँ इसको लेकर आया था, ऐसा हुआ था, है ना, ये इंसिडेंसेस को, या और भी एक ही पर्सन, ऐसा तो नहीं है कि उसने अगर ये इस फील्ड में एक पर्सन अगर ऐसा कर रहा है तो वो बहुत जनों के साथ कर रहा है, तो जो दूसरे हैं दे आर एडिशनल विटनेसेस टू इट, क्योंकि वो खुद अपने आप में एक विटनेस है जिनके साथ ऐसी जो घटना हुई है, जो विक्टिम खुद हैं,
उनका वो खुद भी विटनेस है उसमें। तो बाद में ये होता है कि कुछ टाइम के बाद उसको छोड़ दिया जाता है, उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते, या हो सकता है कभी कभी कंप्लेनेंट खुद भी नहीं आते हैं या विटनेसेस नहीं आते हैं, तो बाद में कोर्ट बार बार समन करता है, लास्ट में जब लगता है कि कुछ भी नहीं हो रहा है तो उस केस में एक्विटल मिलता है बेनिफिट ऑफ डाउट दे के। आपने सुना होगा एक एक जो है रिस्पेक्टेबल एक्विटल होता है और एक जो है बेनिफिट ऑफ डाउट में, बाइज्जत बरी बोलते हैं और एक बरी। तो बाइज्जत बरी तो नहीं होता है उसमें, रिस्पेक्टेबल एक्विटल नहीं होता है, लेकिन इन बेनिफिट ऑफ डाउट चूंकि देयर इज़ नो एविडेंस, नो विटनेसेस कमिंग इन, तो ये एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए। और मुझे लगता है कि विटनेसेस को भी थोड़ा प्रोटेक्शन मिलना चाहिए, नॉट इन दीज केस, बट बहुत सारे केसेस में हम देखते हैं कि विटनेस खुद घबरा जाता है कि क्या होगा आगे, नहीं होगा। तो एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है हर एक की जो भी उसके अंदर विटनेस है। देखिए ये तो पूरा ट्रायल के ऊपर डिपेंड करेगा कि केस किस बेसिस पे बना हुआ है, राइट। सिर्फ स्टेटमेंट के बेस पे तो नहीं चलेगा, इसको सपोर्ट करने के लिए जो एविडेंसेस हैं वो भी होने चाहिए और जो विटनेसेस हैं वो भी होने चाहिए, चाहे वो कोई भी केस हो, चाहे आपने मिस्टर खान किसी का नाम लिया या कोई भी हो, तो उस केस में हाँ ओके। सो कोई भी केस हो, मेरे ख्याल में उस केस में शायद अच्छे विटनेसेस भी हैं और कुछ लोग सामने आ भी रहे हैं, जहाँ तक मेरा नॉलेज है, आई एम नॉट टू श्योर अबाउट इट। बट अगर विटनेसेस हैं, एविडेंसेस हैं, सारी चीज़ें हैं, ट्रायल तरीके से चल रहा है, विटनेसेस आ रहे हैं, कंप्लेनेंट खुद अपने केस में सीरियस है, तो ऑब्वियसली मुझे लगता है कि इसके अंदर फैसला जो है कंप्लेनेंट के फेवर में आना चाहिए, जिस जो भी एग्रीव्ड पार्टी है। देखिए पनिशमेंट अभी आपने देखा होगा सेक्शन 354 है, ठीक है, विच इज़ रिलेटेड टू मॉडेस्टी ऑफ अ वुमेन। उसके अंदर उन्होंने एडिशनल 354 ए बी सी डी भी किया है, हर एक में पनिशमेंट अलग अलग हैं। अगर 354 बी है, ठीक है, तो इट कैन गो फ्रॉम यू नो 3 years टू 5 years ऑल्सो। और जो बाकी के जो सी और डी हैं उसके अंदर अगर ऑफेंस अगर रजिस्टर हुआ है तो उसमें सज़ा कम है, लेकिन 354 बी में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वो पनिशमेंट उस नेचर का है। बाकी 376 वगैरह में हम जानते हैं कि उसमें पनिशमेंट काफ़ी सीवियर होता है अगर प्रूफ हो जाता है तो। बाकी देखिए पुलिस अरेस्ट तो करती है इनिशियल स्टेज पे, अरेस्ट का मतलब होता है कि वो कस्टोडियल इंट्रोगेशन के लिए, कि भाई हम कस्टडी में उसको रख के उससे इंट्रोगेट करेंगे, उससे हम सवाल पूछेंगे, ये काम होता है पुलिस का। तो जो इंट्रोगेशन के लिए अरेस्ट हो रहा है दैट इज़ वन पार्ट, लेकिन जो कन्विक्शन के लिए जो लास्ट में डिपेंड करता है कि क्राइम क्या हुआ है और कौन से सेक्शंस इंसर्ट किए गए हैं, उसी हिसाब से पनिशमेंट तय होता है। पिछले 7-8 साल से फिल्म इंडस्ट्री में हूँ, 150 से ज़्यादा टीवी सीरियल्स की है, 4 बॉलीवुड फिल्में की है, लास्ट मेरी फिल्म अर्जुन पटियाला आने वाली है। और 2015 से 2017 तक मुंबई के बहुत बड़े प्रोडक्शन हाउस में मैंने 4 शोज़ किए, शोज़ के नाम थे टशन इश्क, प्यार तूने क्या किया, और लास्ट 2017 में सबसे लंबा ट्रैक मैंने किया था वानी रानी में एज अ प्रिंसिपल कैरेक्टर, जिसमें तन्वी आज़मी जी थे। रिसेंटली जुलाई के अंदर फेसबुक के पेजेस पे एसएल विजन प्रोडक्शन का रिक्वायरमेंट आता है कि भाई हमको 40 से 50 साल के एक्टर्स चाहिए, और हम लोग अप्लाई करते हैं। रिप्लाई आता है कोऑर्डिनेटर के थ्रू कि भाई आपको सिलेक्शन हो गया है, आपको 25% देना पड़ेगा और आपको उस प्रोडक्शन कंपनी में काम मिलेगा। तो मैं इस एसएल विजन के कास्टिंग डायरेक्टर मिस्टर आलोक राय से कम्युनिकेट करता हूँ फेसबुक पर कि भाई जब हम आपको डायरेक्ट ईमेल करते हैं, आपसे डायरेक्ट हम कम्युनिकेट करते हैं, तो कोऑर्डिनेटर हमको क्यों कॉल करता है और क्या 25% हमको क्यों देना है उनको, क्यों हमको डायरेक्ट काम नहीं मिल सकता? आपके प्रोडक्शन हाउस में हमने 3 से 4 शोज़ किए हैं, इतना लंबा ट्रैक किया है, तो हमको डायरेक्ट काम क्यों नहीं मिल सकता? तो उसका रिप्लाई यह था कि भाई हम तो जो है हमारा प्रोडक्शन हाउस जो है हम किसी को भी कास्ट करते हैं, नवाजुद्दीन सिद्दीकी को भी हम कास्टिंग कोऑर्डिनेटर के थ्रू कास्ट करते हैं। ये सारे मैसेंजर पे फेसबुक पे मेरे पास प्रूफ है, और मैंने मेरे काफ़ी कास्टिंग डायरेक्टर फ्रेंड्स के साथ में ये चीज़ें शेयर भी की। अब ये बात हो जाती है कि
जब मैंने इसको शोर मचाया इस चीज़ की सोशल मीडिया पे, तो कोऑर्डिनेटर का मेरे को कॉल आ जाता है जिसकी रिकॉर्डिंग मैंने की कि भाई आप इस तरह से मत कीजिए, आपको इंडस्ट्री में काम नहीं मिलेगा। मैं बोला भाई क्यों नहीं मिलेगा, तो बोले नहीं बस वो मिस्टर आलोक राय जो है सबको बता देंगे, नाम लिया गया है, पूरी रिकॉर्डिंग है मेरे पास, कि भाई आपको काम नहीं देगा और सबको बता देगा कि आपको काम ना दिया जाए इस इंडस्ट्री में। मैं बोला ठीक है, उसके बाद में काम तो है, हमको हमारे पर भरोसा है और काम मिलते रहता है, इतना एक्सपीरियंस है तो काम मिलता गया, लेकिन एसएल विजन प्रोडक्शन में आज तक का उसके बाद में कभी काम नहीं मिला। अभी फ़िलहाल 3 दिन पहले मेरे को पता चला कि उन लोग एक नया शो बना रहे हैं, तो मैंने फिर से आलोक राय को मैसेज किया कि भाई आई एम स्टिल वेटिंग फॉर यू, डू यू स्टिल रिमेंबर मी, तो उन्होंने सिर्फ हाई करके छोड़ दिया और भाग गया। उस दौरान उनके ऑफिस में भी गया मैं और काफ़ी एक आधा पौना घंटा हमारी डिस्कशन हुई और वो अपने अपने प्रॉब्लम्स बताने लगे कि भाई हम काफ़ी स्ट्रेस में रहते हैं, हम सबको कास्ट नहीं कर सकते, ऐसा वैसा ये वो। और मुझे बताया गया कि फिर से कि हाँ उसमें क्या हो गया, हम तो नवाजुद्दीन सिद्दीकी को भी हम कास्टिंग कोऑर्डिनेटर के थ्रू कास्ट करते हैं। मैं बोला अच्छा भाई बहुत बड़ी बात है कि आप नवाजुद्दीन सिद्दीकी को कास्टिंग कोऑर्डिनेटर के थ्रू कास्ट करते हैं। बोला वेरी गुड। बोलते कि हम देखिए हमको बहुत ही सैलरी कम मिलती है, इसके लिए हम फ्रस्ट्रेटेड हैं, ये है वो है। तो बोला ठीक है आप मेरे को रिटर्न दे दीजिए तो आपके सीईओ को मैं बता दूंगा कि भाई आप यू आर फाइंडिंग इट वेरी डिफ़िकल्ट वर्किंग कंडीशन, इसलिए आप सबको कास्ट नहीं कर सकते, तो आपकी सैलरी भी बढ़ा दी जाए और हम लोगों को भी डायरेक्ट काम मिले बजाय कि 25% किसी कोऑर्डिनेटर को देने। तो ये सारी चीज़ें जो है होती है इंडस्ट्री में, और कुछ लोग जो है जो कचरा फैलाते हैं, तो कचरे से कीटाणु आते हैं और कीटाणु से बीमारी आती है, तो बजाय के बीमारी को साफ़ करने का, कीटाणु को साफ़ करने का, हमको कचरा ही साफ़ करना चाहिए। तो ऐसे कचरे को हमको यहाँ से बिल्कुल साफ़ करना चाहिए। और मी टू मूवमेंट जो है, मी टू मूवमेंट इज़ नॉट ओनली लिमिटेड टू फीमेल हैरेसमेंट, इट इज़ ओपन फॉर ऑल द जेंडर्स, चाहे अडल्ट हो या चाइल्ड हो। दूसरा एक इंसिडेंट अभी रिसेंटली 2 दिन पहले हुआ, वाइट पिकॉक एंटरटेनमेंट जो नायगांव में है, और बच्चों को हैरेस कर रहे हैं वो, कॉल करके माओ और पिताजी को कि भाई आप 10,000 रुपये लाएँ, 15,000 रुपये लाएँ, हम आपको कार्ड बना के देंगे, बच्चों का फिटनेस टेस्ट लेंगे और हम तुम्हारे बच्चों को अलादीन के शो में, सब टीवी के शो में हम कास्ट कराएंगे। जब मैंने असद कास्टिंग डायरेक्टर जो है पेनिनसुला पिक्चर्स में उससे बात की, तो मेरे को बोला कि नहीं हमारा ऐसा कोई भी टाई अप नहीं है और हम लोग ऐसा कभी नहीं करते। बोला नो आई नो दैट। अब ये हो गया कि मिस्टर पवन करके हैं जो वाइट पिकॉक एंटरटेनमेंट के ओनर हैं, उनसे मेरी कल रात को बात हुई, मैंने फ़ोन रिकॉर्ड किया और मेरे को बोलते कि मैं एक संस्था का यूनियन लीडर हूं और मेरा जो है वाइट ब्राइटर गैलेक्सी और पेनिनसुला पिक्चर्स के साथ में टाई अप है और मैं आर्टिस्ट सप्लाई काम करने का एग्रीमेंट है। मैं बोला कि आप मुझे एग्रीमेंट दिखा दो, क्योंकि आप जो है औरतों को और पेरेंट्स को कॉल करते हो, 25,000-50,000 रुपये डिमांड करते हो, आप क्यों इस तरह से करते हो? आप ऑडिशन लो, ख़त्म कर दो, उनकी मर्ज़ी है, वो आएंगे और काम करेंगे, अगर उनको पैसा देना है तो आप फॉलोअप करो। अब दूसरी ये चीज़ें हो गई कि उसने मुझे धमकाया, अब वही चीज़ जो है मैंने सिंटा, आई एम अ सिंटा मेंबर आल्सो, तो मैंने सिंटा को भी ये अपडेट किया हुआ है और सिंटा के ग्रुप में मैंने ये चीज़ें डाल दी, तो सिंटा इज़ गोइंग टू टेक अप्रोप्रिएट एक्शन अगेंस्ट वाइट पीकॉक एंटरटेनमेंट। थैंक यू सो मच। ओके, माय नेम इज श्रेया श्रीवास्तव, आई एम प्रैक्टिसिंग लॉयर बिफोर द बॉम्बे हाई कोर्ट, और मैं मी टू मूवमेंट को पहले से ही सपोर्ट कर रही हूँ, बिकॉज काफ़ी सारे ऐसे क्लाइंट्स हैं जो पहले से इनिशिएट कर चुके हैं ये एक्शन, लेकिन अब ये कुछ ज़्यादा ही हाईलाइट हो गया है। ये कुछ बहुत सारे इंसिडेंट्स हैं जिनमें बहुत सारी लेडीज़ ने स्टेप लिए हैं, FIRs भी की हैं, लेकिन अभी तक उसमें कोई एक्शन नहीं हुआ है। कई बार ऐसा होता है कि लड़कियाँ FIR करती हैं, जैसे वो कोई जेस्चर हुआ या छेड़छाड़ बोल के कुछ करते हैं, तो उसमें 509 की FIR होती है जिसमें बेल हो जाती है और ये लड़कियों को पता नहीं होता है। इस मामले में पुलिस उनकी FIR तो ले लेती है, लेकिन वो बेलेबल सेक्शन में ले लेती है और लड़कियों को पता नहीं चलता है एक्चुअली उनको टच किया होता है, लेकिन उन्हें ये नहीं मालूम होता है कि FIR 354 सेक्शन में फ़ाइल होनी चाहिए।
तो ऐसा बहुत होता है एंड सिंस बीइंग अ लेडी आई एम सपोर्टिंग दिस मूवमेंट फ्रॉम बिफोर और मैं एनजीओ और काफ़ी अदर इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड हूँ तो ऐसे इंसिडेंट्स आते हैं. मनी इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, यहाँ पर किसी की लाइफ इम्पॉर्टेंट है. सो आई सपोर्ट दिस मूवमेंट इवन फ्रॉम बिफोर. सी एन जी ओज सपोर्ट करती हैं ऐसी लेडीज़ को, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि यू नो वो भी किसी ना किसी प्रेशर में आके फिर केसेस छोड़ देते हैं. कभी कभी लेडीज़ घबरा जाती हैं और वो खुद ही छोड़ देती हैं. लाइक ऐसा अभी हमारे बीच में डिस्कशन हुआ था तो लेडीज़ खुद ही छोड़ देती हैं. सो व्हाट डू थिंक ये मूवमेंट है, ये कितना ज़्यादा आगे चल के आपको पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करने वाला है या नेगेटिविटी क्रिएट करेगा, क्या आगे कि पॉजिटिविटी क्रिएट करेगा फॉर अ रीज़न कि नाउ पीपल विल बी स्केयर्ड टू डू समथिंग. जो कर रहे हैं उन्हें भी डर लगेगा क्योंकि बहुत सारे लोग इस मूवमेंट में इन्वॉल्व हो चुके हैं. व्हाट यू हैव टू से अबाउट दिस राइट नाउ, मतलब बॉलीवुड जो है बहुत सॉफ्ट टारगेट होता है सेलिब्रिटीज और टीवी स्टार्स हैं, उनका जो केस होता है वो हैंडल करना कितना ज़्यादा आसान है? वो काफ़ी मुश्किल होता है क्योंकि काफ़ी बार ऐसा होता है कि जो लॉयर्स यू नो जो पैसे के लिए ऐसा करते हैं वो काफ़ी बार इंफॉर्मेशन बहुत सारी लीक कर देते हैं जो नहीं करनी चाहिए. बहुत सारे टाइम ऐसे होता है कि यू नो ज़्यादा मनी इन्वॉल्व होता है तो वो प्रेशराइज होके सामने वाली जो कंप्लेनेंट होती है उसका काम ही नहीं करते, ऐसा भी होता है. फेक केसेस तो होते हैं, देयर आर लॉट ऑफ फेक केसेस, बट बहुत सारे ऐसे जेन्युइन केसेस होते हैं जहाँ पे आपको बहुत सारा एविडेंस मिलता है, जैसे मैसेजेस होते हैं. आजकल तो सब वॉइस रिकॉर्डिंग करते हैं तो अभी काफ़ी कुछ एविडेंस होता है तो फेक केसेस होना मुश्किल है. हाँ, बट कहीं ना कहीं ये लड़कियाँ थोड़ा सा, कोई कोई लड़कियाँ ऐसा करती हैं बिकॉज एक बार एक लड़की अगर जाती है पुलिस स्टेशन में एफ आई आर करने ऐसे केसेस में तो ले ली जाती है विदाउट सीइंग कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है.